لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد محترم بزرگوں اور دوستوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و احسان سے آج ہم رمضان المبارک کی 23rd شب 23rd نائٹ جو کہ ممکن ہو کہ شب قدر ہو جائے میں جمع ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارا یہ جمع ہونا قبول فرمائے انشاءاللہ تعالی آج کا ہمارا مضمون ہوگا صبر صبر کے اوپر ہم آج گفتگو کریں گے گزشتہ کل ہمارا مضمون تھا توبہ آج ہم صبر پر گفتگو کریں گے اور یہ بھی صوفیاء کرام کے مقامات میں سے ایک مقام ہے اور اللہ تبارک و تعالی کے عطا کردہ احکام میں سے ایک اہم حکم ہے صبر اللہ تبارک و تعالی کا ارشاد ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین سورہ بقرہ آیت نمبر 153 اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو استعینوا مدد حاصل کرو بالصبر صبر کے ذریعے والصلاة اور نماز کے ذریعے ان اللہ مع الصابرین بے شک اللہ تبارک و تعالی صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے ان اللہ مع الصابرین اللہ تبارک و تعالی یہاں پر اس آیت کریمہ میں استعانت اور مدد حاصل کرنے کی بات کر رہا ہے انسان مدد کب حاصل کرتا ہے کب مدد مانگتا ہے کب مدد چاہتا ہے بندہ جو ہے اس وقت مدد مانگتا ہے جس وقت اس کو محسوس ہوتا ہے کہ وہ طاقتور نہیں ہے اگر کوئی کام خود سے کر لے سکتا ہے تو پھر وہ کسی اور سے مدد نہیں مانگتا یعنی یہاں پر اشارہ یہ ہے بات یہ بتائی جا رہی ہے کہ جب کبھی زندگی میں کوئی کام ایسا ہو آپ کے سامنے جو آپ نہیں کر سک رہے ہیں کام کرنے میں دشواری آ رہی ہے مشکل ہو رہی ہے یوں لگ رہا ہے کہ شاید نہیں ہو پائے گا تو خود کو طاقت دینے کے لیے خود کی مدد کرنے کے لیے جو راستہ اپنانا چاہیے وہ ہے صبر کا اور صلاح استعینوا بالصبر والصلاة اللہ تبارک و تعالی پہلے صبر کا نام لیا پھر صلاة کا نام لیا صبر کس کو کہتے ہیں وہ آگے ہم بیان کریں گے صلاة کس کو کہتے ہیں صلاة نماز کو کہتے ہیں اور صلاة کا نچوڑ کیا ہے صلاة کی حقیقت کیا ہے نماز کی حقیقت کیا ہے ذکر اللہ اللہ تعالی کو یاد کرنا نماز کا مقصد ہے اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا یہ نماز کا مقصد ہے جب کبھی آپ کو طاقت چاہیے ہوتا تو اللہ کا نام لینا اللہ کو یاد کرنا اللہ تعالیٰ طاقت عطا فرماتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ طاقت مدد تو صرف اللہ کے پاس سے ہی آتی ہے جب اس کے پاس سے مدد آ جائے تو پھر کام ختم ہوتا کامیاب ہو پاس ہو ٹھیک ہے اور جب بندے صبر کرتے ہیں اب آگے صبر کس کو کہتے ہیں وہ سمجھاتے ہیں پر اللہ تبارک و تعالی سورہ سات کی آیت نمبر 44 میں حضرت ایوب علیہ السلام اللہ کے نبیوں میں وہ نبی ہے جن کی شہرت ان کے صبر کی وجہ سے ہوئی تمام انبیاء میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر بات کر رہا ہوں سرکار کو چھوڑ کر باقی تمام انبیاء میں جو نبی سب سے زیادہ صبر کیے ہیں ان کا نام ہے حضرت ایوب ٹھیک ہے حضرت ایوب اللہ تعالیٰ فرماتا انا وجدنا ہم نے پایا ہم نے ایوب کو پایا ہم نے ایوب کو دیکھا کیسے پایا صابرا
सब्र करने वाला बंदा है, हमने अय्यूब को सब्र करने वाला बंदा पाया है। निअमल अब्द, अय्यूब कितना अच्छा बंदा है, हाँ अय्यूब कितना अच्छा बंदा है। देखो अल्लाह ताला यहां पर सिफत सब्र बताया कि इनकी सिफत क्या है, इनकी खसूसियत क्या है, इनकी स्पेशलिटी क्या है, सब्र करना इनकी स्पेशलिटी है। जब सब्र इनकी स्पेशलिटी है तो फरमाया कितना अच्छा बंदा है, यानी अल्लाह तबारक व तआला को सब्र करने वाले बंदे बहुत ज्यादा पसंद है। निअमल अब्द, कितना ही अच्छा बंदा, क्या भी अच्छा बंदा है अय्यूब, क्या है सब्र करने वाला है। अल्लाह, इतनी खास बात सब्र के अंदर। जी हाँ, फिर आगे बढ़ते हैं। इमाम तबरानी एक हदीस शरीफ नकल करते हैं, अल-मुअज्जम अल-औसत में फरमाते हैं, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला लम्मा दखल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अलल अंसार। एक बात ये ज़िम्नन ये याद रख लीजिए कि जब कभी हुजूर का नाम आए तो दुरूद शरीफ पढ़ लेना। जी, जब कभी सरकार का नाम आए तो दुरूद शरीफ पढ़ लेना। अब जैसा उनका लम्मा दखल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसा पढ़ लेना उसको। हमारे यहाँ ये रिवाज नहीं है, लेकिन हम मिस्र में देखते हैं और स्पेशली केरला में देखते हैं, जब सरकार का नाम आता है तो सब बड़ी आवाज़ से दुरूद शरीफ पढ़ते हैं। ज़रूरी नहीं है बड़ी आवाज़ से पढ़ना, छोटी आवाज़ से भी पढ़ सकते हैं, लेकिन सरकार के दुरूद का जब आवाज़ आता है ना तो महफिल में एक अजीब कैफियत और बरकत बनती है। जी, बरकत बनती है। तो हम भी ये तरीक़ा अपना लेना, जब कभी सरकार का नाम आता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, थोड़ा आवाज़ से अगर पढ़ लिए तो अच्छा मालूम होता। ठीक है, तो हदीस शरीफ में हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, जब सैयदना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंसार के पास आए, अंसार के पास मदीने में अंसार का एक ग्रुप था सहाबे किराम का, वहाँ पर आए और हुज़ूर फरमाए अमुमिनूना अंतम, ऐ मेरे सहाबियों क्या तुम ईमान वाले हो, ऐ अंसारियों क्या तुम ईमान वाले हो। फसकतु, अंसार खामोश बैठे, जवाब ही नहीं, कुछ रिप्लाई नहीं किए। फ़क़ाला उमर, हज़रत उमर वहाँ पर मौजूद थे रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत उमर कहे नाम या रसूलल्लाह, हाँ या रसूलल्लाह, ये ईमान वाले लोग हैं, अंसार कुछ नहीं बोल रहे, अंसार खामोश बैठे। हज़रत उमर बोले हाँ या रसूलल्लाह, ये लोग ईमान वाले हैं। क़ाला वमा अलामतु ईमानिकुम, फिर सरकार फरमाए तुम्हारे मोमिन होने की निशानी क्या है, क्या है। तो उन्होंने कहा, अंसार कह रहे हैं, अंसार कहते हैं नशकुरु अला रखा, जब हाथ खुला होता है तो अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। जब हाथ खुला होता है, हालात साजगार होते हैं, जी कोई परेशानी और टेंशन नहीं होती, तो उस वक्त अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। वह नस्बिरु अला बला, और जब कभी कोई मुसीबत आती है, तंगी आती है, हार्ट टाइम होता है, बीमारी होती है, कुछ परेशानी आ जाती है, तो वो टाइम पर हम सब्र करते हैं। हाथ खुला हो तो शुक्र अदा करते हैं, खुशहाली हो तो शुक्र अदा करते हैं, मुश्किल अगर हो, तंगी परेशानी हो, तो उस वक्त सब्र करते हैं। फिर उसके बाद करते हैं वनरदा बिलकदा, और जो अल्लाह की तकदीर होती है उस पर हम राजी रहते हैं, जो अल्लाह की मर्जी उस पर राजी। हालात अच्छे हैं, खुदा का शुक्र है, हालात खराब चल रहे हैं, सब्र करना है, जो अल्लाह का तकदीर है वो उस पर हम राजी है, खुश है। فقال صلى الله عليه واله وسلم مؤمنون برب الكعبه, फरूर صلى الله عليه واله وسلم फरमाए रब الكعبه की कसम ये लोग ईमान वाले हैं। तो अब यहां पर सब्र के चैप्टर को हुजूर अकरम صلى الله عليه واله وسلم बंदे के ईमान से जोड़ दिए, ईमान से जुड़ गया है। ये जस्ट अमल और थवाब नहीं है, ये बल्कि ईमान का पार्ट बन गया है। सब्र या नस्बिरु अलल बला, मुश्किल और परेशानी पर हम सब्र करते हैं। ठीक है, सूरह बकरा आयत नंबर 177 में अल्लाह ताला फरमाता है वस्साबिरीन, बहुत सारे सिफत बताता है पहले, जी वो लोग जो नमाज कायम करते हैं, रोजा रखते हैं, गरीबों का ख्याल करते हैं, वगैरह वगैरह वगैरह। उसके आगे फरमाता है वस्साबिरीन फिल बअसा वद्दर्रा वहीन अलबअस, जी सब्र के अल्लाह तबारक व तआला तीन अलग अलग सिचुएशंस बता रहा है। वस्साबिरीन फिल बअसा वद्दर्रा वहीन अलबअस,
और वो लोग अल्लाह शान बयान कर रहा हो, मेरे नेक बंदे कौन हैं जो सब्र करते हैं, किस सूरत में, अल बक्सा। बक्सा कहते हैं फाइनेंशियली पुअर हो जाना, माली एतबार से कमजोर हो जाना, खाना नहीं है, कपड़ा नहीं है, पैसा नहीं है, मकान नहीं है, परेशान हाल है जी, मुफलिस हो गए, पैसे की कमी, पैसा सामान और चीजों की कमी होना, इसको कहते हैं अल-बक्सा। अल-बक्स कहते हैं, अल-बक्सा कहते हैं। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं वस्साबिरीन फिल-बक्सा, मेरे अच्छे बंदे और मेरे मुत्तकी बंदे, मेरे सच्चे बंदे वो होते हैं जो तंगी के हालात में सब्र करते हैं। फिर दूसरा फरमाया वद्दर्रा, अल-बक्सा वद्दर्रा। दर्रा क्या है? जिस्मानी हालत खराब होना। अभी पहला क्या था? पैसों का और फाइनेंशियल स्टेटस कमजोर होना, ठीक है। दूसरा क्या है? जिस्मानी एतबार से बीमार हो जाना, एक्सीडेंट हो जाना, अपाहिज हो जाना, बीमार पड़ जाना, बुखार आ जाना, हाथ नहीं होना, बीमारियों का शिकार हो जाना। तो फरमाए वद्दर्रा, नेक मेरे सच्चे बंदे और मेरे मुत्तकी बंदे वो है जो जिस्मानी हालत खराबी और बीमारी और परेशानियों से गुजरते हैं तो उस पर भी सब्र करते हैं। तो माली हालत बाहर की है और जिस्मानी हालत अंदर की है, ठीक है। दो सब्र फरमा दिए। तीसरा फरमाते वहीन अल बक्स, और बक्स के मौके पर भी वो सब्र करते हैं। बक्स क्या है? जब किसी दूसरे से आपकी फाइट हो जाती है, जबानी लड़ाई हो जाती है, हाथापाई हो जाती है, या फिर जंग हो जाती है। अल-बक्स सीधा जंग को, जंग के लिए इस्तेमाल होते हैं। जंग हो गई, दुश्मन से आमना सामना हो गया, उस वक्त भी वो कमजोर नहीं पड़ते, वहां पर भी पायदार रहते हैं, सब्र करते हैं। एक हो गया आपका अपना हाल, माली हाल, एक है आपका अपना हाल, जिस्मानी हाल, और तीसरा हाल बता रहे हैं कि आपका किसी और से टकराव हो गया है, लड़ाई हो गई है। फरमाते हैं ये तीनों हालत में जो सब्र करते हैं उलाइकल्लज़ीना सदक़ू व उलाइका हुमुल मुत्तकून, यही वो बंदे हैं जो सादिक हैं, सच्चे हैं, और यही वो बंदे हैं जो मुत्तकी और परहेज़गार हैं। तो यहां पर अल्लाह तबारक व तआला बंदे के सिर्फ सच्चे होने और बंदे के परहेज़गार और मुत्तकी होने, तकवा का पाठ बना दिया सब्र को। समझ में आ रही बात? तकवा का हिस्सा सब्र हो गया, सच्चाई और सिद्क का हिस्सा सब्र हो गया। क्लियर है बात? और उससे पहले की बात हदीस शरीफ में क्या था? ईमान का पार्ट हो गया सब्र करना। तो सब्र की अहमियत आप देखते जा रहे हैं, कितनी बढ़ते चले जा रहे हैं। अब सवाल यह है कि इतनी अहम चीज है जो ईमान, तकवा और सदाकत का हिस्सा है, और अल्लाह तबारक व तआला वो सब्र को इतना ज्यादा पसंद फरमाता है, तो ये सब्र होता क्या है? किस चीज को कहते हैं सब्र करना? अच्छा, ये बड़ा अहम पॉइंट, किस चीज को कहते हैं सब्र करना? बड़े आसान अल्फाज में, हर वो चीज को लेके चलना और बर्दाश्त करना जिसमें आपको फायदा है, हकीकत में फायदा है लेकिन जाहिर में तकलीफ होती है। हर वो चीज जिसके जाहिर में आपको तकलीफ हो रही है, बजाहिर तकलीफ हो रही है, ऊपर से आपको मशक्कत बर्दाश्त करना पड़ रहा है, बेइज्जती बर्दाश्त करना पड़ रहा है, दर्द बर्दाश्त करना पड़ रहा है, भूख बर्दाश्त करना पड़ रहा है, नींद बर्दाश्त करना पड़ रहा है जी, मुख्तलिफ किस्म के तकलीफें हो रही है, लेकिन आपको मालूम है कि यहां पर टॉलरेट करने से फायदा होने वाला है, आगे चलकर फायदा होगा। तो जो जिस चीज में हकीकत में फायदा है, जाहिर में तकलीफ है, तो उस जाहिरी तकलीफ को बर्दाश्त करने का नाम सब्र होता है। अगर कोई चीज तकलीफ दे रही है और उस तकलीफ की वजह से, अगर कोई शय तकलीफ दे रही है और उस तकलीफ के नतीजे में आपको कोई फायदा नहीं मिलने वाला है, कंटिन्यू नुकसान अगर हो रहा है और वहां पर आप खामोश बैठे हैं, तो उसको सब्र नहीं कहते। कोई जालिम जुल्म कर रहा है जी, कोई मार रहा है, नुकसान पहुंचा रहा है, जमीन पे कब्जा कर ले रहा है, बोले नहीं नहीं मैं केस नहीं करता, मैं पुलिस के पास नहीं जाता, मैं अपनी जमीन की हिफाजत नहीं करता, नहीं मैं सब्र कर लेता, मेरी जमीन पे कब्जा कर लिया मैं सब्र कर लेता, मेरे ऊपर हमला कर दिया ना मैं सब्र कर लेता, मेरे घर वालों पर हाथ उठाया मैं सब्र कर लेता हूँ, फायदा क्या होने वाला है इससे? फायदा नहीं होने वाला है। तो इसको सब्र नहीं बोलते, इसको कमजोरी बोलते।
इस्लाम में कमजोरी की गुंजाइश नहीं, कमजोरी मुसलमान कमजोर नहीं होता, मुसलमान साबिर होता, सब्र करने वाला। और सब्र किसको कहते हैं? सब्र उसको कहते हैं देखने वाले को बजादर ये लग रहा है कि ये खामोश हो रहा है, कमजोर पड़ रहा है, लेकिन आपको मालूम है कि यहां पर खामोश बैठने, यहां पर बर्दाश्त करने, टॉलरेट करके लेके चलने में आगे में बड़ा फायदा होने वाला है। इसके ऊपर सब्र करने को सब्र कहते हैं, इसको बर्दाश्त करने को सब्र कहते हैं। ठीक है, थोड़ा सा और उसको एक्सप्लेन करता हूं, थोड़ा सा और बोलता हूं। सब्र किसको कहते हैं? अगर आप कोई काम कर रहे हैं और आपका टारगेट है वहां तक जाना, ये काम मेरे को, ये चीज मेरे को अचीव करना है, और दरमियान में कोई रुकावट आ रही है, दरमियान में कोई तंग कर रहा है, परेशान कर रहा है, सता रहा है, दिल ललचा रहा है, ख्वाहिशात उभर रहे हैं, और अंदाजा ये है कि ये ख्वाहिश की अगर मैं तकमील करूंगा तो मेरा जो टारगेट है वो और दूर हो जाएगा, दूर हो जाएगा। तो वो टारगेट अचीव करने के लिए, वो हदफ तक पहुंचने के लिए, मकसद हासिल करने के लिए ये तकलीफों को नजरअंदाज कर देना, होती है तो होने दो, होती है तो होने दो, वो मैं गुस्से में रोकूंगा, वो मेरा मकसद है, वो मेरी मंजिल है। तो अपने जो सफर है, मंजिल की तरफ जो सफर है, वो सफर में डिस्टर्ब नहीं आने देना किसी चीज को, ये सब्र कहते हैं, इसको सब्र करते हैं। ये बड़ी मुश्किल होती है, यानी जब आदमी कोई अच्छा काम करने निकलता है, लोग तकलीफ पहुंचा देते हैं जी, जब आदमी अच्छे काम करने जाता है तो लोग तकलीफ पहुंचाते हैं, तकलीफ पहुंचाए तो गुस्सा आ जाता है, गुस्से में आकर अगर ये कोई बड़ी बात बोल दे, कोई बुरे अल्फाज निकाल दे, हाथापाई कर दे, अब उसका टारगेट खराब हो जाता है। कई नौजवानों को हम ऐसा देखते हैं, कई नौजवानों को किस तरह से हम देखते हैं कि सड़कों पर निकल जाते हैं, चीखते हल्ला गुल्ला करते हैं जी, हल्ला गुल्ला करते हैं, लड़ाई झगड़े करते हैं, उनके ऊपर केसेस बुक हो जाते हैं। अगर वो अच्छे से पढ़ाई करते और अच्छे तालीम याफ्ता होते, काबिल होते, एक लेवल पर पहुंचते, अपनी कम्युनिटी को सर्व कर सकते थे, अपनी फैमिली को उठा सकते थे, दोस्त अहबाब को, पड़ोसियों को, अपनी मिल्लत और अपने कौम की खिदमत कर सकते थे, लेकिन वक्तिया तौर पर किसी ने गुस्सा दिला दिया, वक्तिया तौर पर किसी ने भड़का दिया, और वो भड़काऊ में आकर उनसे लड़ बैठे, उनके ऊपर केसेस बुक हो गए, उनके नाम खराब हो गए। अब कोई बड़ी कंपनी उनको जॉब नहीं देती है, बाहर जाने का उनको वीजा नहीं लगता है, वगैरह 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 परेशानियां हो गई जी। अगर जेके तकलीफ सामने वाले ने दिया, इन्होंने नहीं शुरू किया, लेकिन अगर वो टाइम सब्र करके गुजार लेते और अपनी तालीम नहीं रोकते, अपनी मेहनत अगर नहीं रोकते, तो आज वो पोजीशन पे आ जाते थे कि पुलिस उनकी मर्जी से चलती थी, ऐसा हो सकता था, कंपनी उनकी मर्जी से चल, ये सलाहियत बन सकती थी, लेकिन जल्दी जोश में आ जाते, जल्दी गुस्से में आ जाते, मतलब क्या हम चूड़ियां पहन के बैठे आते, कमजोर समझे क्या हमारे को, बता देंगे हम भी, अच्छा बता देंगे, रास्ते से हट गए। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, या फिर अहले बैत किराम, या फिर सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन, आप क्या समझते हैं कि हर सिचुएशन में ये लोग कमजोर थे? नहीं थे ये लोग कमजोर। हाँ, बसा औकात ऐसा थे, ज़ाहिरी एतबार से कई मकामात ऐसे थे जहां पर ये लोग कमजोर नजर आए जी, मगर हर सिचुएशन तो कमजोरी का नहीं था। लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे जवाब नहीं देना, बस खामोश बैठो। सुलह हुदैबिया कितनी बड़ी अलामत है, सुलह हुदैबिया जो हुआ वहां पर तो उनको तवाफ करने से और हज करने से कोई रोक ही नहीं सकता था, लेकिन बातचीत हुई, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहे कि चलो वापस जाते, सहाबा किराम रोने लगे, कहने लगे या रसूलल्लाह आ गए हम बॉर्डर पर, ये लोग के अंदर ताकत नहीं है, हमको तवाफ के काबा से नहीं रोक सकते ये लोग। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए नहीं, बस हमको वापस जाना है, अपने अपनी कुर्बानी देना है। सहाबा किराम तैयार नहीं, खामोश, सब सूरतें सुखा लेके खामोश ठहरे हुए जी, या रसूलल्लाह हज करेंगे, हज करेंगे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ लाए और अपना जो कुर्बानी होती ना, हज खत्म होने पर ज़ुबह करते ना, हुज़ूर अपनी कुर्बानी दे दिए। जब हुज़ूर कुर्बानी दे दिए तो फिर एक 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 करके सहाबा किराम सब कुर्बानी दे दिए। क्यों इसरार कर रहे थे सहाबा किराम? क्योंकि कमजोर नहीं थे, मगर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको वहां पर सब्र करना सिखा रहे थे, और सब्र का नतीजा ये हुआ कि बगैर जंग करे के मक्का फतह हो गया। सुलह हुदैबिया के मौके पर अगर टकराव होती तब भी मक्का फतह होता,
उस वक्त भी सहाबे किराम की इतनी ताकत और इतने इस्तेदाद हो चुका था कि मुशरिकीन मक्का को हरा कर पूरे मक्का का कंट्रोल लेकर हज करके जा सकते थे, इतनी तैयारी थी उनके अंदर। लेकिन सबों के खून बहते, बड़े कत्लोगारत गिरी होती और जंग होता, तरफेन को नुकसान होता। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुलह हुदैबिया करकर एक स्टेप पीछे हटे, 2 साल के अंदर मक्का फतह हो गया, किसी का खून बहाने की जरूरत ही नहीं पड़ी, कुफार खुद सरेंडर हो गए। तो ये जो स्ट्रेटेजी थी, ये जो प्लान था, थोड़ा दूर था, बर्दाश्त नहीं हो रहा था, सहाबे किराम को तकलीफ हो रही थी क्योंकि उन पर जुल्म हो रहा था और मुशरिकीन मक्का जो रोक रहे थे वो गलत थे, मगर उसके बावजूद सब्र किए। सब्र अपने टारगेट पाने के लिए, मान लो थोड़ी देर के लिए आपकी लाइफ जो है, आप एक ट्रेन में बैठे हैं और ट्रेन में आप सफर कर रहे हैं, और प्लेटफॉर्म पे अच्छे अच्छे जो है खाने आपको नजर आ रहे हैं, और जो है आप बड़े जंगल में बड़े अच्छे नज़ारे नजर आ रहे हैं, बड़े खूबसूरत पहाड़ और खूबसूरत और शानदार नदियां नजर आ रही हैं जी, उतर जाते मजा लेने के लिए, उतर जाते प्लेटफॉर्म पे, जरूरत के मुताबिक खाना लेते, फिर चढ़ जाते, खलास, देर भी नहीं करते हैं उसमें। क्यों? अच्छे खाने हैं, अच्छा मंजर है, अच्छा मौसम, आप कहते हैं ये सब टेम्पररी है, थोड़ी भूख ज्यादा लगती है, बर्दाश्त कर लेंगे, हवा अच्छी नहीं मिल रही है, बाहर जाकर गए तो हवा अच्छी मिलती है, अच्छी हवा नहीं मिलती, बर्दाश्त कर लेंगे, अच्छा खाना नहीं मिलता, बर्दाश्त कर लेंगे, लेकिन हमको दिल्ली पहुंचना है, हमको जहां पहुंचना है वहां पहुंचना है। अपने मकसद को हर वो गुस्सा, हर वो जोश, हर वो रिएक्शन जो आपको अपने टारगेट से हटा देता है, उससे अपने आप को सेव करना और अपने इमोशंस को कंट्रोल करके रखना, इसको सब्र कहते हैं। आपको क्या चाहिए? मेरे को क्या चाहिए? मेरे को चाहिए रूहानी तरक्की। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, वअमर अहलका बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा जी, अल्लाह फरमाता है अपने घर वालों को नमाज का हुक्म दो और तुम भी नमाज पर सब्र करो। नमाज पर सब्र करो, हाँ हाँ, नमाज पर सब्र करो। कैसा होता है नमाज? नमाज कभी पढ़ते कभी छूट जाते, कभी जमात से होती कभी बगैर जमात से होती, कभी अच्छी होती कभी इतनी अच्छी नहीं होती, कभी ताज़ा वज़ू से होती कभी ताज़ा वज़ू से नहीं होती, कभी नागे हो जाते कभी सुन्नतों के बगैर हो जाती। नहीं नहीं फरमाए, सब्र करो। अगर आपको रूहानी तरक्की होना है तो नमाज अच्छे से पढ़ना और उसकी पाबंदी करना, सब्र करना, सब्र करना। बीच में काम आएंगे, थकान आएंगी, परेशानी आएंगे जी, लोड आएगा, दोस्त बुलाएंगे, इमरजेंसी आएंगी, वो सब होते रहता है। नमाज पर सब्र करो, नमाज की पाबंदी में सब्र करो, बाकी सब चीजें बर्दाश्त करो। इसका जो कंटिन्यू चेन बनी हुई है, नमाज, नमाज के बाद नमाज, नमाज के बाद नमाज, नमाज के बाद नमाज, फजर के बाद जोहर, जोहर के बाद असर, असर के बाद मगरिब, ये जो कंटिन्यू बना हुआ है दिन में 5 वक्त की नमाज का, उसको सही इंतजाम से पढ़ो। उन्हू बुलाए, ये काम आया, ट्रेन आई, प्लेन आया, प्लान, वो सब छोड़ो बाद में, इसके ऊपर पाबंदी करो। देखो कैसे रफ्तार से रूहानी तरक्की हासिल करते, आपको आपका टारगेट अचीव हो जाता है, अचीव हो जाता है। मगर हमारे पास कैसा होता है, अब बात कर रहे हैं ना, बाद में नमाज पढ़ लेंगे, जमात चल गए तो ठीक है कर लेंगे बाद में, ये जरा अहम काम आ गया, जरा कॉल आ गया था तो नमाज को लेट हो गया जी, पार्टी में था तो नमाज रात के 12:30 के बाद पढ़ लिया। तो क्या करते हैं हम नमाज पे सब्र नहीं करते, हर चीज के मसले में नमाज पे कॉम्प्रोमाइज कर लेते हैं, नमाज छोड़ देते हैं, नमाज डिले कर देते हैं, नमाज शॉर्ट कर देते हैं, नमाज को पीछे डाल देते हैं। रूहानी तरक्की नहीं होने वाली, कभी अल्लाह के करीब नहीं पहुंचते। मौला कब से नमाज पढ़ रहा हूँ, अल्लाह के करीब ही नहीं जा रहा हूँ, ऐसा जाने से थोड़ा ही होता है जी। आप ट्रेन में चलेंगे, ट्रेन में से उतर जाएंगे, फिर ट्रेन आगे बढ़ेगी, फिर दूसरी ट्रेन आएगी उसमें चढ़ेंगे, फिर थोड़ा आगे बढ़ेंगे फिर उतर जाएंगे, ऐसा थोड़ा ही होता है। वस्तबिर अलैहा, जो आपका टारगेट है उसके बीच में जो भी रुकावट आ रही है उसको नजरअंदाज करते हुए आगे बढ़ते रहने का नाम सब्र है। وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا, ठीक, सब्र, समझ में आ गया ना, सब्र किसको कहते हैं? मजबूरी का नाम सब्र नहीं होता, ताकत नहीं है, उन्हें मार रहे हैं, उन्हें जुल्म कर रहे हैं, मेरे पास ताकत नहीं है, मैं कुछ नहीं कर सकता हूं, जान तो कुछ नहीं कर सकते तो क्या कर लेंगे, बोलो जी, कुछ नहीं कर सकते तो क्या करेंगे, सब्र करेंगे, इसको सब्र थोड़े ही बोलते हैं। बदला नहीं ले सकते तो क्या करना, सब्र कर लेना, इसको सब्र नहीं होता, इसको सब्र नहीं होता। सबर में फिर बता रहा हूं, सबर और कमजोरी, ये दोनों में फर्क है। हम कमजोरी को सबर समझते हैं, थोड़ी बहुत ताकत आए तो सबर ही नहीं करते, मार देते निकल के,
ले लेते, वसूल कर लेते, हाँ क्या समझा बोले। अब कहाँ गया सब्र, अब कहाँ गया सब्र? नहीं नहीं, ताकत रखते हुए बर्दाश्त करना ताकि आपका एक मकसद हासिल हो। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद जो है दुनिया में अमन कायम करना था। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमन को, पीस को, जस्टिस को इस्टेब्लिश करने के लिए आए जमीन पर, इस्लाम पहुंचाए लोगों को, लोग को ला इलाहा इल्लल्लाह पहुंचाए, तौहीद पहुंचाए, लेकिन उससे पहले जस्टिस कायम किए। पहले जस्टिस, आप कहेंगे तौहीद से पहले जस्टिस कायम किए, हम बोलेंगे साहब ऐसा कैसा, तौहीद से पहले भी कोई चीज़ होती? देखो तौहीद का मसला ऐसा है कि जो कबूल कर लिया वो क़यामत के दिन जन्नत में जाएगा, जो कबूल नहीं किया वो क़यामत के दिन दोज़ख़ में जाएगा। लेकिन दुनिया में जब तक रह रहे हैं, जो मोमिन है, जो गैर मोमिन है, मुस्लिम है, हिंदू है, सिख है, ईसाई है, जैन है, बुद्धिस्ट है, एथिस्ट है, वो जो भी है, सबके दरमियान इक्वालिटी, ह्यूमैनिटी बेसिस पर ये इक्वालिटी होना चाहिए और सबको जस्टिस मिलना चाहिए। ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा है, यही मेथड है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और यही मेथड है सारे अंबिया का। इसीलिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जब कुफार हमला किए तो डिफेंस किए, जंग किए हैं डिफेंसिव तौर पर, अपने आप की हिफाजत के लिए जंगे किए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और जिस वक्त मक्का कंट्रोल में आया, जिस वक्त ताइफ कंट्रोल में आया, जिस वक्त हुनैन कंट्रोल में आया, ये सारे इलाके कंट्रोल में आए सरकार के, लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना कहीं पर घुसकर कत्ले आम करवाए, ना कहीं घुसकर उनके बकरियां और मवेशियां चुरा लिए, ना उनके जमीनों पर कब्जा किए, ना उनके औरतों को बांदियां बनाए, ना उनके मर्दों को गुलाम बनाए, नहीं किए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्यों? मसला यहां पर मारना पीटना नहीं था, मसला यह नहीं था कि सामने वाले को गिरा देना है। मकसद क्या है मुस्तफा का, सरकार का, इस्लाम का? इस्लाम का मकसद है जस्टिस कायम होना, इंसाफ और अदल कायम होना, अमन कायम होना। जब इतनी ताकत आ गई कि अमन कायम कर दिए तो बस खत्म हो गई बात, उससे आगे कुछ नहीं किए। अगर सिर्फ कमजोरी की वजह से अगर होता और मकसद मारना पीटना होता तो जिस इलाके को कंट्रोल में लेते जैसा दूसरे लोग करते, घुसकर कत्लेआम कर देते, कत्लेआम कर देते, मगर कहीं पर भी नहीं किए, कहीं पर भी नहीं किए। जहां पर वो लोग जस्टिस को तोड़ने चाहे, जुल्म करना चाहे, तो वहां पर डिफेंस किए हैं, और जहां का कंट्रोल हासिल हुआ वहां पर आदल कायम किए। इसको कहते हैं सब्र, अपना जो मकसद है, अपना जो टारगेट है उससे हटना नहीं। ये वो जमाने के लहरे आते हैं, हालात ऊंच नीच होते हैं जी। बहुत सारे बच्चों को हम देखते हैं, नौजवान, क्योंकि मेजॉरिटी यहाँ पर नौजवानों की, इसलिए मैं आप लोग को बताऊंगा, वो भी पढ़ने लिखने वाले नौजवान। हम में से अक्सरियत ये समझती है क्योंकि पैसा नहीं है इसलिए हम अच्छी तालीम हासिल नहीं कर सके, ऐसा बहुत सारे नौजवान समझते हैं। और आप लोग को बहुत अच्छी तरीके से मालूम है कि हिंदुस्तान के जो बड़े साइंटिस्ट हैं और दुनिया भर के जो बड़े साइंटिस्ट हैं, बड़े फिलोसोफर्स हैं, बड़े कामयाब और सक्सेसफुल लोग हैं, उनमें की मेजॉरिटी पैसे वाली नहीं थी? नहीं, ऐसे ही ना। फॉरन एग्जाम्पल दिमाग में अभी जो आ रहा है, APJ अब्दुल कलाम साहब न्यूज़पेपर डालते थे, कहते मैंने समझता हूँ कि आप लोग मुझे कोई न्यूज़पेपर या दूध डाल रहा होगा किसी घर में, मगर उन हिंदुस्तान के सबसे बड़े साइंटिस्ट बने, पूरी दुनिया उनका नाम इज्जत से लेती है, तो उनकी काबिलियत और उनकी पढ़ाई में क्या उनको पैसे पैसा था? हम ऐसे समझते हैं ना, अरे ज्यादा पैसा रहता तो महंगे वाले कॉलेज में लेते, अच्छा पढ़ते तो बड़ी जॉब मिलती। नहीं नहीं नहीं, हम गलत फहमी में आ गए हैं। पढ़ाई स्टडी अलग चीज है, पैसा अलग चीज है, पैसा अलग चीज है, महंगा कॉलेज अलग चीज है। हाँ पैसा आ गए तो कुछ फैसिलिटीज आ जाते हैं, घर कॉलेज से करीब हो तो एक फैसिलिटी बन जाती है, घर में बैकग्राउंड अगर और पढ़े लिखे लोगों का है तो मजीद फैसिलिटी, एक सहूलत जरूर हासिल होती है। लेकिन ये सारे चीजें नहीं रहते पर भी अगर आप मुझे पढ़ना है और मुझे काबिल बनना है, अगर इस चीज पे सब्र कर ले आप जी, इस चीज पे सब्र करना, इसको अपनी जिंदगी का टारगेट बनाकर इस पर मेहनत करते हुए चले गए, ना कॉलेज दूर और करीब होने से फर्क पड़ता, ना मालदार और गरीब होने से फर्क पड़ता, ना किसी चीज से फर्क पड़ता, खेड़े गांव से निकलकर मुल्क का सदर मुमलकत बन सकता है, मुल्क का सदर बन सकता है, टॉप का साइंटिस्ट बन सकता है, बेस्ट बिजनेसमैन बन सकता है, टॉप लीडर बन सकता है, छोटे से गांव से उठकर, कि उसके अंदर स्कूल भी बराबर नहीं था, लेकिन वो क्या था? सब्र था। मेरे को ये टारगेट अचीव करना है, इसके लिए जो करना पड़ेगा। खाना पसंद नहीं है बच्चों को, ऐसा होता है,
मेरे साथ ऐसा हुआ है, हम बच्चों को ले जाके दूर बड़े अच्छे कॉलेज में एडमिशन दिलाए, तो मैं जब वापस आया अपने घर, दूर था, दूसरे स्टेट में ले जाके हम शरीक कराए थे, मैं वापस आया दूसरे दिन उसी ट्रेन से जो सुबह की ट्रेन से मैं आया था, दूसरे दिन सुबह की ट्रेन से वो लोग पीछे वापस आ गए। उनके वालदैन फोन करे कि बच्चे वापस घर में, मैं पूछा कि भाई क्या बात है बेटे, नहीं खाना पसंद नहीं आया। ठीक है, तो फिर जिंदगी में कभी तरक्की नहीं कर पाएंगे। सब्र जो है, जो अपना मकसद है, मकसद से नहीं हटना। भूख बर्दाश्त करना पड़े बर्दाश्त करो जी, तकलीफ बर्दाश्त करना पड़े बर्दाश्त करें, पत्थर पे सोना पड़े सो जाओ, जो टारगेट अचीव करना है उसको अचीव करो। सब्र इंसान को मंजिल तक पहुंचाती है, सब्र इंसान को मंजिल तक पहुंचाती है। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रजी अल्लाह तआला, जानते नहीं ना, हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज बहुत मुनसिफ बादशाह थे, इस्लाम तारीख इस्लाम के मायनाज बादशाहों में से एक है। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, अफ़ज़लुल अअमाल मा उकरिहत अलैहिन नुफूस, फरमाते हैं सबसे बेहतरीन काम वो है जिसमें अपने नफ्स को जबरदस्ती से करवाना पड़े, नफ्स तैयार नहीं है करने के लिए मगर करवाना। जो टाइम पे नमाज बहुत मुश्किल दिख रही, वो टाइम पे नफ्स को मोड़ के तोड़ के उठा के खड़ा करके नमाज पढ़ना। भूख लग रही, पढ़ाई छोड़ के खाने नहीं, भूख लग रही अब ये टाइम तो पढ़ना जी, खाने के लिए पढ़ाई को नहीं रोकना जी, थकान की वजह से अपना जो जहां पर जाना है वो सफर नहीं रोकना। जहां मन करता ना, मन ख्वाहिश करता है, ख्वाहिशात करता है या तकलीफ से भागता है, थोड़ी सी तकलीफ आ गई तकलीफ से भागता है या फिर ख्वाहिशात आ जाते हैं जी। जिम को जाते हैं बच्चे, वजन कम करना है, फिट होना है, वो होना है, ये होना है, थोड़ा मजे की बिरयानी दही बड़े सामने आ गए, टूट गया डाइट प्लान जी। ख्वाहिशात जी, गोश्त सामने आ गया, मलई सामने आ गई और पता नहीं क्या क्या ऐसा कुछ बुरापन है जी, दम बिरयानी और क्या बोलते हैं मुगलाई चिकन सामने आ गया तो फिसल गए हो गया। तो क्या होता है, ख्वाहिशात को कंट्रोल करना, तकलीफ को बर्दाश्त करना, क्यों, जो टारगेट है उसको अचीव करना है। और जो आदमी सब्र किया वो आदमी अचीव किया, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप सैयद है, पठान है, मिर्जा है, बेग है, शेख है, ब्राह्मण है, दलित है, हिंदू है, मुस्लिम है, सिख है, ईसाई है, हिंदुस्तानी है, अरबस्तानी है, अंग्रेज है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जो इंसान टारगेट रखेगा और उसके टारगेट पर चलने के लिए सब्र करेगा वो पाएगा मंजिल। अल्लाह ताला फरमाता है वो अल्लाह इंसानी इल्ला मा सआ, इंसान जिस चीज के लिए मेहनत करता है वो चीज उसे मिलकर रहती है। शर्त क्या है, सब्र करना, सब्र करना, वो सब्र टूट जाता बीच में, सब्र नहीं टूटने देना। अल्लाह ठीक, अच्छा ये सब्र क्यों करना साहब, चलो किसी को ख्याल आता है, किसी को ख्याल आता है नक्को साहब हमको कोई बड़े मंजिल आना चाहिए, मेरे को कोई बड़ा साइंटिस्ट बनना नहीं है, मेरे को कोई बड़ा बिजनेसमैन नाम के तीर नहीं मारना है, मेरे को कोई गोल्ड मेडल जीतने का शौक नहीं है, अपनी लाइफ में अपन मस्त है तरजीह लेना चाह रहे हैं। नहीं, ये आपकी मर्जी नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है वल्लज़ीना सबरु इब्तिगा वजह रब्बिहिम जी, सूरह रअद आयत नंबर 22 में क्या फरमाता है, ईमान वाले वो होते हैं जो अपने रब को खुश करने के लिए सब्र करते हैं। सब्र मुझे मंजिल चाहिए इसलिए नहीं होता है, सब्र इसलिए होता है क्योंकि बड़ी मंजिल पर अल्लाह आपको ले जाना चाहता है। अल्लाह कह रहा है कि बंदे चल, मैं तुझे आगे ले जाता हूं। वह अंतुल आलोना इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम सच्चे ईमान वाले हैं तो बड़े मकाम पर मैं उठाऊंगा तुमको, तुम्हारा मुकद्दर है बड़े मकाम पर पहुंचना। अल्लाह ले जाना चाहता है, बोले नहीं मैं मस्त हूं जी, मैं मस्त हूं अपनी जगह पर। आप अगर मस्त है तो फिर आप ईमान और तकवा वाली कैटेगरी से निकल गया, कलमा पढ़ लिए जरूर लेकिन आप अल्लाह के राह में चलने वाले नहीं। सब्र खुद के लिए नहीं करना होता है, सब्र अल्लाह के लिए करना होता है। सब्र इब्तिगा वजह रब्बिहिम, अपने अपने रब को राजी करने के लिए सब्र करना, कि आपकी नमाज की पाबंदी, आपकी मेहनत की कमाई, आप जो मेहनत से पढ़ रहे हैं ये सब अल्लाह की इबादत है, अगर अल्लाह के लिए करो तो।
मेहनत से कमाओ, हलाल कमाओ, मेहनत से कमाओ। आप बोलेंगे कि नहीं मेरे को इतना बस है। हाँ आपको बस है, लेकिन कमाओ, बहुत कमाओ, बहुत पैसा कमाओ, अल्लाह की खातिर कमाओ, कमाओ फैक्ट्रियां डालो, कमाओ खेतें बनाओ, कमाओ स्कूल्स डालो, कमाओ हॉस्पिटल बनाओ, पैसा कमाओ और फैलाओ, लोगों को रोजगार दो, इंडस्ट्रीज कायम करो, आप अकेले मत खाओ, हजार को खिलाने वाले बन जाओ, हजार को लोगों को जॉब देकर उनको अपने पैरों पर खड़ा करने वाले बना दो। आप जितने लाख करोड़ कमाते जाएंगे, हर हर रुपये के ऊपर आपको सवाब मिलता चला जाएगा। कमाना आप बोलिए नहीं मेरे को पैसा बस है, आपको आपके लिए किसने कहा, किसने कहा? हजरत जुनैद बगदादी अच्छे ताजर थे, इमाम आजम अबू हनीफा रज़ियल्लाहु ताला बहुत बड़े ताजर थे, पिराने पीर सैयदना गौसे आलम दस्तगीर शेख अब्दुल कादिर जीलानी बहुत बड़े ताजर थे, ये बहुत बड़े तजार थे, बड़े इनके बिजनेस थे। तो क्या क्या दुनिया में मजे लूट रहे थे? नहीं, मजे नहीं लूटते थे, करोड़ों के थे साहब। शेख अब्दुल कादिर जीलानी गौसे आलम रज़ियल्लाहु ताला के ओन शिप्स चलते थे समंदर के अंदर, ओन अपने पानी के जहाज चलते थे, समझ रहे हैं आप जी? अपने पास एक मर्सिडीज खरीद लिया तो करोड़पति बोलते उसको, ओन शिप्स चलना समंदर पे, कितने भी अरबों खरबों के मालिक थे होंगे, लेकिन जिंदगी में वही सादा दो निमाले खाते थे। करते क्या थे वो पैसे? रोजगार देते थे, लोगों को रोजगार देते थे। इमाम आजम अबू हनीफा की जिंदगी पढ़ो जी, जो स्टूडेंट्स 24 आवर्स पढ़ना चाहते थे उनका पूरा खर्चा उठाते थे, जो कुछ टाइम पढ़ते थे कुछ टाइम जॉब करना चाहते थे, इमाम आजम अबू हनीफा अपने मार्केट में अपने शॉप्स लगाकर उनको जॉब्स देते थे, उनके घर भी चलते थे, उनके स्टडीज भी चलते थे। पैसे वाले बहुत थे, दिन में सिर्फ दो टाइम खाना खाते थे वो भी रूखा सूखा, सादा बिस्तर पे सोते थे, अक्सर रात को तो सोते ही नहीं थे, तो फिर कह के वास्ते कमाते थे, अल्लाह को खुश करने के लिए कमाते थे। कमाना, पढ़ना, बड़े मकाम पर पहुंचना खुद की इज्जत के लिए नहीं, अल्लाह को खुश करने के लिए। अल्लाह को वल्लदीना सबरु इब्तिगा वजह रब्बिहिम, सब्र करना नहीं करना ये ऑप्शन नहीं है आपके लिए, ये ऑर्डर है आपके लिए। क्यों? अल्लाह को राजी करने के लिए, अल्लाह को राजी करने के लिए आपको सब्र करना पड़ेगा। जानवरों की जिंदगी हम गुजारते हैं, हमारी जो जिंदगी होती है ना वो जानवरों की जिंदगी गुजारते हैं, बस जब दिल में आया खा लिया, जब दिल में आया सो गए, जब दिल में आया उड़ गए, पसंद आया कबूल कर लिए, पसंद नहीं आया लड़ लिए। कुत्तों की जिंदगी है, कुत्तों की जिंदगी है। ये लफ्ज खराब दिख रहा हूंगा लेकिन हकीकत है, कुत्ते को जब जो चीज खाना दिल चाहा दिखा खा लिया जी, दूसरा कोई ले रहा तो उसको लोच दिया लड़ लिया, अच्छा नहीं दिखा भोग दिया, अच्छा अच्छी जगह दिखी जमीन को झटका सो गया और पड़ गया खत्म, ना दिन से मतलब, ना रात से मतलब, ना साफ से मतलब, ना हलाल से मतलब, ना कुत्तों की जिंदगी हो चुकी है जी। इंसान वो होता है जो अपने शहवतों पर सब्र करता है, तकलीफों पर सब्र करता है, एक अपना मेंटेन करता है रास्ता, एक दीन, एक तरीका, एक सलीका होता है जिंदगी गुजारने का, जिसकी वजह से वो आगे बढ़ता है, माशी एतबार से आगे बढ़ता है, इल्मी एतबार से आगे बढ़ता है, अखलाकी एतबार से आगे बढ़ता है, स्पिरिचुअली रूहानी तौर पर वो आगे बढ़ता है, हर लिहाज से आगे बढ़ता है। ये इंसान होता है और ये सिखाता है इस्लाम, ये है सब्र, ये है सब्र। समझ में आ रही बात? कोई गाली दे दे, आप बताइए, गुस्सा आता है, हमारे मुंह में भी जबान है, हमारे हाथ में भी चूड़ियां नहीं, हम भी गाली दे सकते हैं, मगर देने से मिलता क्या बताओ? गाली देने से मिलेगा क्या? बोलेंगे नहीं, एक दिया तो 40 गाली दिया जी, उन एक दिया तो मैं उसको 10 दिया तो हो गया क्या जी? अल्लाह को नहीं पसंद, सरकार को नहीं पसंद, हमारे अखलाक थर्ड क्लास हो गए, सड़क वाले अखलाक पर आ गए, क्या मिला इससे? अल्लाह नाराज, बंदे नाराज जी, शैतान मालूम होते सड़कों के ऊपर नहीं। अगर कोई तकलीफ पहुंचाया, आप देखो कि ये अगर खामोश बैठे तो इन और आगे बढ़ सकता, उसको रोकने का कर सकते करो, लेकिन उन अगर गंदे रास्ते पर उतर गया और हम भी गंदे रास्ते पर उतर गए तो फिर दोनों गंदे हो गए, दोनों जानवर बन गए, दोनों शैतान बन गए। ये नहीं, यहां पर सब्र करना होता, हर शय में, हर शय में सब्र होता। अल्लाह अल्लाह, क्या फरमाते हैं आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो लोग अपने ख्वाहिशात पर सब्र नहीं करते उनको क्या फरमाया मालूम? अपन समझते हैं कि अपन जो दिल में अपन करते हैं ऐसा ऐसे समझते लोग, हम ये खास तौर पे हमारे क्या कहते हैं हैदराबाद के अंदर हम लोगों को देखते हैं, अपन जो दिल में आए करते हैं, अच्छा जो दिल में आए करते। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे लोग को टाइटल दिए हैं अहमक, बेवकूफ़, ये मेरा नहीं, ये सरकार का फरमान,
इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह और इब्ने हजर रहमतुल्लाह दोनों रिवायत नकल करते हैं, ये क्या फरमाते हैं, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल कय्यिसु मन दाना नफ्सहु व अमिल लिमा बाद अल मौत, समझदार इंसान वो है जो अपने नफ्स को कंट्रोल करता है और मरने के बाद की जिंदगी के हिसाब से काम करता है, जो भी जिंदगी में कर रहा है तो उसको याद रहता है ये करने से मेरे को मरने के बाद क्या फायदा होता, ये खा रहा हूँ तो, ये सो रहा हूँ तो, ये नौकरी कर रहा हूँ तो, ये पढ़ रहा हूँ तो जी, ये ताल्लुकात बना रहा हूँ तो, ये मुलाकात कर रहा हूँ। समझदार इंसान वो है जो अपनी नफ्स को सुधारते रहता है, संभालता है, कंट्रोल करता है और अमल करता है क्या चीज़ को लेकर, मौत के बाद अगली जिंदगी के बारे में सोचते हुए अमल करता है, वो इंसान समझदार है। उसके बाद फरमाते वल अहमक मन इत्तबअ नफ्सहु हवा मन अत्बअ नफ्सहु हवा, फरमाते हैं बेवकूफ इंसान है, स्टूपिड है वो इंसान जो अपने ख्वाहिशात के पीछे अपनी जान लगा देता है जी, ये ख्वाहिश भी उसके पीछे चले, वो ख्वाहिश खाने की ख्वाहिश, कपड़े की ख्वाहिश, दोस्तों की ख्वाहिश, जगने की ख्वाहिश जी, औरतों की ख्वाहिश, पैसे की ख्वाहिश, वो ख्वाहिश ये ख्वाहिश मट्टी में मिल जाती है जिंदगी, और वो खा लेके समझते हैं कि भाई उन तो बेचारा भूखा है, मैं बड़े मजे कर रहा हूँ, मैं बड़े मजे कर रहा हूँ। अल्लाह रहम करे हमारी हिम्मत पर, जो रास्ता हम चल रहे हैं वो रास्ते में आगे जाकर सिर्फ जूते खाना है, दुनिया में भी आखिरत में, जो रास्ता हम चल रहे हैं ना, जो रास्ता हम चल रहे हैं, रमज़ान की रातें हैं, अल्लाह को पुकारने कुरान पढ़ने की जो रातें हैं, अब मैं यहाँ से बयान ख़त्म करके, जिक्र ख़त्म करके 2-2.5 बजे वापस रात को जाता हूँ तो ट्रैफिक में जाम हो रहा हूँ, बाजारों के ट्रैफिक में जाम हो रहा हूँ, रात के 2-3 बजे क्या है, सड़कों पर ठहरे, बस हलीम खाए, कहवा पिए, वो खाया, ये खाया, ये खाया, ये खाया, वो कपड़ा खरीद लिया, ये कपड़ा खरीद लिया, क्या है, कहे की जिंदगी है ये, खा लिया पहन लिया, खा लिया उनमें तो कैसा दिखा, मैं कैसा दिख रहा हूं, क्या होता है इससे, क्या होता है इससे, क्या आंख पे कपड़े थे गांधी जी के, आंख पे क्या कपड़े थे, क्या कपड़े थे उनके, कौन सा स्टाइल था, आज तक उनको हिंदुस्तान बाबा या कौन कह रहा है, नेल्सन मंडेला क्या था उसके आंख पर, वो जो शख्स अफ्रीका के आजादी की जद्दोजहद किया क्या था, जितने बड़े बड़े साइंटिस्ट आप देखते हैं, जितने बड़े बड़े फिलोसोफर्स आप देखते हैं, जितने बड़े प्रोफेसर आप देखते हैं, क्या था उनके आंख पर। मौला अली अलैहि सलाम एक जगह से गुजर रहे थे तो एक शख्स सवाल करने के लिए उनको रोका, बोले मौला अली कुछ सवाल है, तो बोलो क्या बात है, तो पहले सवाल जवाब वगैरह जो भी हुआ हुआ, उसके बाद वो शख्स आयत दिलाने लगा, आप इतने बड़े इमाम, आप दुनिया आपकी इख्तदा करती है, आप इतने सस्ते कपड़े पहनते फिर रहे, क्या है ये, मौला अली को बोल रहा है शख्स जी, क्या बोल रहा है, ये सस्ते कपड़े, रफ कपड़ा है, कोई भारी कपड़ा नहीं है, कुछ स्टाइल नहीं, कुछ नहीं है, सस्ते कपड़े पहन के आप फिर रहे, क्या है ये। तो मौला अली फरमाए हैं, नंबर एक, ये लिबास से मेरे अंदर तकब्बुर नहीं आता, मैं अपने आप को छोटा आदमी समझता हूँ, अच्छे शानदार, जितने शानदार कपड़े उतने माशाल्लाह, ये गर्दन अकड़ती, पीठ अकड़ती, स्टाइल अकड़ता, आवाज मोटी रहती, कपड़े अच्छे है भाई, कपड़े अच्छे है। क्या फरमाए मौला अली अलैहि सलाम, ये कपड़ों से मेरे अंदर तकब्बुर नहीं आता, और दूसरी बात ये फरमाए कि दुनिया मेरी इब्तिदा करने वाली है, लोग मुझे फॉलो करने वाले है, मैं अपने फॉलोअर्स के लिए आसानी पैदा कर रहा हूँ जी, अपने फॉलोअर्स के लिए, अगर मौला अली अलैहि सलाम 1.5-2 लाख रुपए का जोड़ा अगर पहन के निकल जाते तो लोग उन जैसा पहन सकते थे, लोग उनको बड़ा तो मान लेते थे लेकिन उनके ऊपर अमल नहीं कर सकते थे जी, अमल नहीं कर सकते थे, मैं अपने फॉलोअर्स के लिए आसानी पैदा कर रहा हूँ, ये बड़े लोगों की अलामत है, छोटे लोगों की अलामत रहती है कि इतने की घड़ी पहना, उतने का कपड़ा पहना, ये कपड़ा कुर्ता पहना, ख्वाहिशात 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 मर जा रहे हैं, ये ब्रांड वो ब्रांड, क्या रखा है इसके अंदर, क्या रखा है इसके अंदर, ख्वाहिशात, अपने ख्वाहिशात को कंट्रोल नहीं करना, ये सब्र का अपोजिट भी है, सब्र का अपोजिट है। तो फरमाया वल अहमक मन अत्बअ नफ्सहु हवा, बेवकूफ इंसान वो है जो अपने ख्वाहिशात के ताबे कर देता है अपनी जान को, अपने नफ्स को, वह तमन्ना अलल्लाहिल अमानी, और बेवकूफ है वो इंसान जो ख्वाहिशात में अपनी नफ्स को अटका कर रखता है और सारी उम्मीदें अल्लाह से लगा के बैठता है कि मौला मेरे से इबादत तो नहीं हुई मगर तू गफूर रहीम है, मौला मेरे से मेहनत तो नहीं होती लेकिन तू
बड़ा पोस्ट मुझे दिला दे, मुझे बड़ा पोस्ट दिला दे। मौला मेरे से मेहनत से पढ़ना तो नहीं होता, रात में मेरे से मेहनत नहीं होता, मैं व्हाट्सएप देखते हुए और क्या कहते हैं स्नैपचैट पे दोस्तों से बात करते हुए रात गुजार दिया, मगर मौला मेरा एग्जाम पास करा दे, मेरे को फर्स्ट डिवीजन मिल जाना, मेरे को गोल्ड मेडल मिल जाना, मेरे को कंपनी में बड़ा पोस्ट मिल जाना, मेरा बिजनेस चल जाना। मौला मैं ना ईमानदारी से काम करूंगा, ना प्राइस कम रखूंगा, ना जो लोगों से सच बात करूंगा, ना बिजनेस करते वक्त मुस्कुरा के बात करूंगा। मौला अपन से किसी चीज का बर्दाश्त नहीं होता, अपन को सबर नहीं है, मगर मौला तू मुझे करोड़पति बना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया जी अल अहमक फरमाया अल अहमक वल अहमक मन अतबअ नफ्सहु हवाहा व तमन्ना अला अल्लाह अल अमानी जी। बेवकूफ इंसान है जो जिंदगी में अपनी ख्वाहिशात पूरी करते रहता है और हर कामयाबी के लिए होता है अल्लाह तू है ना, नहीं बेवकूफ है फरमाया आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नहीं मिलती कामयाबी, नहीं मिलती, ना दुनिया में मिलती ना आखिरत में, गुनाह पे गुनाह करते जाएंगे कहेंगे अल्लाह तो रहमान और रहीम है ना, नहीं जहन्नम भी बनाया अल्लाह ताला, अल्लाह ताला रहमान और रहीम और रऊफ और करीम भी है, अल्लाह तबारक व ताला जब्बार भी है, कहार भी है, अल मुंतकिम भी है, समझ में आ रही बात। अल्लाह तबारक व ताला गजब भी फरमाता है, सजा भी देता है, दोनों रुख खोल रखा है। हम बेवकूफ बने रहेंगे, ख्वाहिशात के पीछे कुत्तों के माने भागते रहेंगे और अल्लाह से बोलेंगे कामयाबी मिल जाए, नहीं नहीं नहीं, उसके लिए रास्ते हैं। तर्जुम न जाता, शायर कहता है जाम इंजामी में जब आलिम में पढ़ते थे उस वक्त की शेर याद होगा था, वो अक्सर आ जाता जबान पर, कहते तर्जुम न जाता वलम तसलुक मसालिका इन सफीनत ला तजरी अलल यबसी जी। नजात चाहता है, सक्सेस चाहता है जी, सक्सेस चाहता है और उसके रास्तों पे नहीं चलता। याद रख ऐ नादान, पानी का जहाज मट्टी पर नहीं चलता। पानी का जहाज बना के मट्टी पे डाल दिए, अल्लाह चला दे, अल्लाह चाहा तो क्या नहीं हो सकता है, चलाओ मट्टी पे पानी का जहाज ला के ठहरा दो, चलाओ चलता क्या देखो, नहीं नहीं उसको पानी में डाल के दुआ करना पड़ेगा, पहले उसको पानी में डालना पड़ेगा, उसके रास्ते पे उसको डालो फिर अल्लाह को पुकारो। अल्लाह अकल किस चीज के लिए दिया, ख्वाहिशात में मरते हैं जी, इंटरनेट पर टाइम बर्बाद करते हैं, खाने पीने पर टाइम बर्बाद करते हैं, कोई तकलीफ बर्दाश्त करने तैयार नहीं, पांच मिनट की भूख प्यास बर्दाश्त नहीं, दो मिनट का गुस्सा बर्दाश्त नहीं है जी, दूसरों से दूसरे तो दूसरे माँ बाप को बर्दाश्त नहीं कर रही है औलाद, और उम्मीद कर रही है हम बड़े तरक्की करेंगे, बड़े मैं मालदार बनूंगा, बड़ा मैं अचीव करूंगा, कुछ नहीं होने वाला है, दुनिया भी बर्बाद होगी, आखिरत भी तबाह होने वाली, आखिरत भी तबाह होने वाली। सब्र करना, सब्र करना ख्वाहिशात के खिलाफ, तकलीफों को बर्दाश्त करना और कामयाबी की तरफ आगे बढ़ना, इसलिए नहीं कि ये आपकी ख्वाहिश है, इसलिए कि ये अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह का हुक्म है। अल्लाह तबारक व तआला इंसान को बड़े मकाम के लिए पैदा किया, इंसान को जानवरों की कीड़े मकोड़ों की जिंदगी गुजार के खत्म हो जाने के लिए नहीं बनाया। अल्लाह तबारक व तआला इंसान को ऐसी ही पैदा होकर मर जाने की खातिर अगर बनाना होता तो अपनी सबसे बेहतरीन, सबसे मुतीउ फरमाबरदार, सबसे ऊंची नूर से बनी हुई मखलूक फरिश्तों को सजदा नहीं करवाता, इंसान को सजदा करवाया अल्लाह तबारक व तआला। क्यों करवाया, फरमाया वलकद करमना बनी आदम, कुरान में अल्लाह ऐलान फरमा रहा है हम इंसान को इज्जत का मकाम अता किए हैं और हम क्या कर रहे हैं, कुत्तों की जिंदगी, कीड़ों की जिंदगी, मनमानी जिंदगी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, सबर ही नहीं कोई चीज का, कोई चीज का सबर नहीं, इन्ना लिल्लाह, हम अपनी जिंदगियों पे सिर्फ इन्ना लिल्लाह पढ़ने का टाइम, ये मुसीबत का टाइम, मुसीबत का टाइम, सबर करना सीखो, सबर करना सीखो, जिंदगी में तुमको जो चाहिए वो अचीव कर सकते हो तुम, लेकिन याद रखो टारगेट भी वो बनाओ जिससे खुदा खुश हो, टारगेट भी वो बनाओ जिससे खुदा खुश हो। मैं बताया ना, कमाना, पैसे कमाना बहुत बड़ी चीज है, पैसा अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, उसको छोटा मत समझो, अल्लाह की बड़ी नेमत है पैसा, अल्लाह की बड़ी नेमत है इल्म, अल्लाह तबारक व ताला की बड़ी नेमत है मकसद, ये सब हासिल करो ताकि अल्लाह भी खुश हो और आप इंसानियत को कुछ सर्व कर सको, इंसानियत को खिदमत कर सको। अगर आप बड़े मनसब पे रहेंगे, अगर आप जज बन जाएंगे तो आप लोग को इंसाफ दे सकते हैं। आज बताओ क्या अदालतों से आपको उम्मीद है, बताओ ना, अदालतों से आपको उम्मीद है कि अच्छा इंसाफ मिल जाएगा, तो क्या जिम्मेदारी बनती है, जिम्मेदारी ये बनती है कि आगे बढ़ के आप जज बन जाओ, और जज बनने के लिए पत्थर मारना नहीं होता है, जज बनने के लिए पढ़ाई करना पड़ता है, आएंगे रुकावटें, हर्डल्स आएंगे,
पहले पढ़ाई में मुश्किल आएंगे, फिर सिलेक्शन में मुश्किल आएंगे। सबर करना, ट्राई पर ट्राई करते जाना, बार बार ट्राई करते जाना। कोई चीज इम्पॉसिबल नहीं है। आप जज बन सकते हैं, आप IAS बन सकते हैं, आप IPS बन सकते हैं, आप साइंटिस्ट बन सकते हैं, आप डायरेक्टर बन सकते हैं, आप चीफ बन सकते हैं, आप बड़े बिजनेसमैन बन सकते हैं, आप इंडस्ट्री के ओनर बन सकते हैं, आप इंसानियत की खिदमत कर सकते हैं, आप खड़े हो सकते हैं, अपने भाइयों को और इंसानों को खड़ा कर सकते हैं, दुनिया में जस्टिस कायम कर सकते हैं। अगर इरादा करो तो, अगर इरादा करो और उस पर सब्र के साथ जम जाओ तो। यह है सब्र, यह है सब्र। सब्र दो किस्म के इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह लिखते फरमाते, एक सब्र होता सब्र जिस्म, सब्र बदनी, और एक सब्र होता सब्र नफ्सी। सब्र बदनी जिस्म का सब्र होता है, इसमें क्या होता है, मेहनत के काम बर्दाश्त करना पड़ता है। मेहनत के जो काम होते हैं उसको बर्दाश्त करना पड़ता है। बीमारी अगर हो गए तो बीमारी को बर्दाश्त करना पड़ता है, ठीक है। और ये भी बड़े अच्छी चीजें हो जाती है अगर शरीयत के मुताबिक हो जाए तो, ये सब्र भी बड़ा अच्छा है। और दूसरा सब्र होता है सब्र नफ्सी, और ये ज्यादा जरूरी है और इसका मकाम बड़ा है। अपने ख्वाहिशात को कंट्रोल करना, ये ज्यादा बड़ा सब्र। ये मुक्तदयातुल हवा, दिल जो चाहता है वो असल में दिल नहीं चाहता, वो नफ्स चाहता है। हमारे पास गड़बड़ हो जाती है, दिल चाह रहा है या नफ्स चाह रहा है हमको नहीं मालूम होता। अक्सर अपने ख्वाहिश जो अंदर से बोलती ना, हम उसको बोलते हैं दिल बोल रहा। दिल नहीं बोलता, वो नफ्स से अम्मारा बोलता है, नफ्स से अम्मारा तलब करता है। खाने को ये होना, पहनने को वो होना, ऐसी औरत होना, वो होना, इतना पैसा होना, इतनी शोहरत हो जाना, इतना मैं पॉपुलर हो जाना, ये मनसब मिल जाना, ये ख्वाहिशात नफ्स होते हैं। हम समझते हैं कि दिल बोल रहा है, नहीं, दिल बड़ी अच्छा मुकाम होता है। नफ्स, नफ्स और दिल के अंदर हमको गड़बड़ हो जाती है, क्योंकि नफ्स हावी है तो दिल की आवाज हम सुन नहीं सकते। जब दिल को पाक करते हैं ना, तज़किया, अल्लाह वालों के सामने बैठेंगे, अल्लाह अल्लाह करेंगे और तज़किये के मराहिल से गुजरेंगे, तब जाकर आपका दिल निखर कर आएगा। नफ्स पाक होगा तो दिल निखर आएगा, और दिल तो सिर्फ अल्लाह को पुकारता है, दिल तो अल्लाह को पुकारता है। रूह तो जन्नत के लिए तड़पती है। रूह कहां की रहने वाली है जी? रूह जन्नत की रहने वाली है। रूह जमीन की मखलूक नहीं है ना, रूह वहां की है, आलम अरवाह की है, आलम अरवाह, और वो जन्नत, और वो उसकी मकाम है। हाय हाय हाय, जहन बदलते जा रहा, नहीं आना है इधर, अपना मजमून पूरा करेंगे, दूसरी तरफ जा रहा था जहन। अल्लाह, वो आलम अरवाह और रूह की तलब, वो एक अलग लाइन। बहरहाल, तो ये सब्र है। सब्र देखो, आपको मुसीबत आती है तो उसे सब्र करना होता है जी। पैसा जब आता है तब भी सब्र करना पड़ता है। अरे मुसा, गरीबी से सब्र करते, पैसे से सब्र कैसा होता है? हाँ हाँ, पैसे से भी सब्र होता है। कैसा सब्र होता है? जब पैसा आता है तो आदमी आपे से बाकर हो जाता है। सुबह से नया मालदार है, नया पैसा देखा, आपे से बाहर हो जाता हूँ, उसकी आवाज बदल जाती है, बैठने का एटीट्यूड बदल जाता, घड़ी को बार बार हिला हिला के पहनता जी, मोबाइल ऐसा लोगों के सामने निकाल निकाल के रखता, 1.5 लाख का मोबाइल है मेरा। क्या होता है आदमी, जब पैसा आता है तो आपे से बाहर हो जाता है। सब्र करना, ख्वाहिश होती दिखाऊं बताऊं जी, नोटा निकाल के बताऊं, 4-4 कार्डा है मेरे जेब में, जो ATM के जो है, प्लेटिनम लेवल के, हाई लेवल के जो है, 4-4 कार्डा पड़े गए, महंगी गाड़ी हो। दिल चाहता है कि पैसा दिखाओ। पैसा अल्लाह की नेमत है, उसका सही इस्तेमाल करो जी। जिस तरह से आदमी अगर बिल्डर बन गया तो उसे शौक होता ना कटस्थिन की बनियन पहन के निकलना है, फायदा क्या हुआ फिर जिम को जाके दिखाना, शो ऑफ करना। ख्वाहिशात नफ्स है ये, ख्वाहिशात नफ्स होते, इससे फायदा कुछ भी नहीं। ताकतवर बनना, हमेशा वो ताकतवर बनो, पैसे वाले बनो, लेकिन उसको सही यूज करने के लिए, उसको सही यूज करने के लिए। तो जब आदमी मालदार होता है तो अपने मालदार होने पर भी सब्र करना, वहां अपने ख्वाहिशात के हिसाब से क्या बोलते वो थर्ड क्लास हरकतें नहीं करना। अल्लाह, सब जंग के मौके पर जब दुश्मन से सामना हो तो वो टाइम सब्र होता है, और उसको बहादुरी कहते हैं, ठहरना, भाग नहीं जाना मैदान में, जो होता हो जाए खड़े रहना, उसको भी सब्र कहते हैं। गुस्से के वक्त में भी सब्र करना, उसको हिल्म कहते हैं, हिल्म और कदम कहते हैं। गुस्सा आता है लेकिन गुस्सा जाहिर नहीं करना, कंट्रोल करना, क्या करे तो फायदा। देखो बच्चे शरारत करते ना,
बच्चे शरारत करते हैं तो बच्चों की पिटाई करते हैं, गलत। बच्चों को पिटाई करना गलत नहीं है, वैसे तो नहीं पीटना चाहिए, नहीं मारना चाहिए जहां तक हो सका, लेकिन अगर जरूरतन डांटना या थोड़ा बहुत धप्पा वप्पा मारना पड़ा तो कभी भी याद रखो, अगर आप गुस्से से मारे तो आप फेल हो गए। आपको कितना भी अच्छा लगे और कितना भी खराब लगे, आप देखना कि इसको यहां पर बोले तो समझता नहीं समझता, या थोड़ा इसको कान मोड़े तो बात सही होती है, या इसको समझाने की जरूरत है, जो उसको जरूरत है वो करना। गुस्सा आ गया, मैं आउट ऑफ कंट्रोल होके बेटे को जो है 3 थप्पड़ मारा तो बेटा राइट हो गया। उन भी यही बन के जानवर बन के उभरता हूँ, उन भी बड़ा होकर यही सीखता, मेरे को भी मारना है होता, मारना है होता। आप नस्ल खराब कर रहे हैं। जो लोग मारते हैं ना, और स्पेशली गुस्से में जो लोग मारते हैं, गुस्से में जो अपनी औलाद को या अपने शागिर्दों को डांटते हैं, नाकाम लोग हैं, फेल लोग हैं वो, जो खुद अपने गुस्से को कंट्रोल नहीं कर सका और ये समझ रहा है कि मैं दूसरे की तरबियत कर रहा हूं। मट्ठी तरबियत कर रहा है तू, मट्ठी तरबियत कर रहा है तू, तू खुद को कंट्रोल नहीं कर सकता और दूसरे की तरबियत कर रहा है, क्या तरबियत करेगा तू? समझ में आ रही बात? आपको गुस्सा आएगा, बच्चा शरारत किया, बात नहीं सुना, तकलीफ पहुंचाया, नुकसान कर दिया, आपका स्टूडेंट है, शागिर्द है, नौकर है, आपका बेटा है, जो भी है, गुस्सा बहुत ज्यादा आएगा। लेकिन उस वक्त गुस्से क्या फरमाया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, व इज़ा ग़ज़बता फ़स्कुत, गुस्सा ऐसे टाइम खामोश बैठो, कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। व इज़ा ग़ज़बता फ़स्कुत, और अगर और ज्यादा गुस्सा आ गया तो क्या करना? फरमाया खामोश बैठो। वह ईदा हदिता, और अगर गुस्सा बहुत ही ज्यादा हो गया तो क्या करना? फिर फरमाए फस्कुत, खामोश। 3 मरतबा फरमाया, गुस्सा आ गया तो खामोश बैठ जाओ, बहुत गुस्सा आ गया तो खामोश बैठ जाओ, और बहुत ही बहुत आउट ऑफ कंट्रोल गुस्सा आ गया तो क्या करना? खामोश बैठ जाओ। क्योंकि गुस्से से अगर आप किसी को मार दिए, गुस्से से आप कोई डांट दिए, गुस्से में आप फैसला कर दिए तो आप फेल हो गए, फेल हो गए। वो टाइम पे खामोश बैठना, एक गिलास ठंडा पानी पीना, और बस जी शेखुल इस्लाम फरमा रहे थे अल्लामा ताहिरुल फाइज़, बहुत ज्यादा गुस्सा आ गया और कंट्रोल करने की सलाहियत नहीं है अपने अंदर, नहीं होता बिल्कुल कंट्रोल, तो घर के अंदर कमरे में जाना और अपने पलंग पे से एक तकिया उठा के उसे गुस्से मारना मिला है। ये साइकोलॉजिकल एक्सरसाइज है, ये गुस्से को कंट्रोल करने के लिए। घर में तकिए को खूब मारो आप थोड़ी देर, आप भी हंसते निकलते कमरे से बाहर, खत्म हो गया। उसके बाद ये सोचना कि अभी बच्चा ऐसा गलत करा तो इसको समझाने की जरूरत है, या इसको डांटने की जरूरत है, इसकी सैलरी कट करने की जरूरत है, इसके पॉकेट मनी रोकने की जरूरत है, या इसको थोड़ा कान मोड़े तो समझ जाता है जी। जो जरूरत है वो करो, लेकिन गुस्से के टाइम पे क्या करना? क्या करना गुस्सा आया तो? सब्र करना। पैसा आया तो क्या करना? सब्र करना। मुसीबत आई तो क्या करना? सब्र करना जी। और जिंदगी जो गुजारते हैं ना, उसमें भी सबर करना। जिंदगी में और अच्छी गाड़ी चाहिए, और अच्छा खाना चाहिए, और अच्छा कपड़ा चाहिए, और बड़ा घर चाहिए, और नहीं है इसके ऐसा। जितना आपकी जिंदगी के लिए इनफ है बस उतना। उसको क्या कहते हैं? जहद कहते हैं, जहद। आगे ये जहद की बड़ी तशरीह आएंगी। ये भी सबर का टाइप होता है कि भाई ये चीज मिल गई है, इसमें मेरी जिंदगी सुकून से गुजर रही है, बस इससे नहीं बढ़ा रहना। पता आज कमाओ, पैसा कमाओ, दूसरों के काम में आते रहता, खानदान के लोगों को उठाते रहो, जॉब देते रहो, सेविंग्स करो, जो जो करना है करो, लेकिन अपनी लाइफ में चीजें मत बढ़ाओ, सब्र करो। ख्वाहिश तो होती है, और अच्छी आ गई, और अच्छी आ गई, और अच्छी आ गई तो ख्वाहिश होती है, लेकिन सब्र करना जी, सब्र करना। खाने के मसले में सब्र करना, औरतों की शहवत के मसले में सब्र करना, सब्र करना जी। वहां पर भी बेसब्री इंसान को गुनाह की तरफ ले जाती है। من استطاع منكم الباءة فليتزوج ومن لم يستطع فعليه الصيام فإنه له وجاء أو كما قال عليه الصلاة والسلام। क्या फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? तुम में से जो शादी कर सकता है वो शादी कर ले, और जो शादी नहीं कर सकता है तो वो क्या करे? वो रोजा रखे। فإنه أغض للبصر وأحفظ للفجر وأحفظ للفرج। ये इस तरह के अल्फाज है हदीस जी जी। अगर जो शादी कर सकता है वो शादी कर ले, और जो शादी नहीं कर सकता है वो रोजे रखा करे, इससे नजर को नीचे रखने और अपने शहवत को कंट्रोल करने की ताकत मिलती है। तो क्या करना? सब्र करना, सब्र करना। ख्वाहिशात को पूरी नहीं करना, ख्वाहिशात को पूरी नहीं करना, सब्र करना, कंट्रोल करना। जो चीज जहां जाना है वही जाना चाहिए, पैसा हो, ताकत हो, अपनी जो भी जो खर्च हो रहा है जी। और इसी तरह से राज के मसले में सब्र करना। राज बहुत सीक्रेट है, बल्कि बोले तो अपने खास अपने को सीक्रेट बोल देता। पेट में कोई बात टिकती नहीं, बिल्कुल कमजोर लोगों की अलामत है।
बिल्कुल कमजोर लोगों के अलावा। राज जिसके अंदर नहीं छिपता ना, फेल आदमी, क्या वो भी कोई आदमी है? फुटती टांकी की वैसा है, पानी डाले तो कहीं से कभी निकल जा रहा है, वो भी कोई इंसान, मर्द है जी। औरतें नहीं बोलती थी पहले, अब तो मर्दों के भी हाल ये है कि पेट में कोई बात नहीं टिक रही है। नहीं नहीं राज, किसी का राज जब मालूम होता, कोई राज मालूम हो, किसी का ऐब मालूम हो, फौरन ऐसा दिल ललचाता अंदर से शैतान जी, उन वो चोरी कर रहा था मैं देख लिया, 25 को तो बोल के रहूँगा, उसका राज मालूम हो गया, अब तो पहुँचा के रहूँगा। अंदर से बेचैनी होती है, ज़्यादा को नहीं बोले तो कम से कम एक को बोले तो सुकून होता, बोल दिया नको बोल भाई किसी को, यहाँ बस तू अपना है रख के बोल दिया खत्म, फेल फेल। अल्लाह मर्द वो होते हैं जी, मर्द अब जब ऐसा जुमला बोलते हैं ना तो फिर ख्वातीन नाराज हो जाते हैं, हम ना क्या करें बोलते हैं। काबिल इंसान वो होता है, ईमान वाले की अलामत, ताकतवर की अलामत ये है कि वो दूसरे के आयब को नहीं उछालता, वो दूसरे के राज को नहीं खोलता, राज नहीं खोलना। बचपन की बात है, बहुत पुरानी बात है मेरी, बहुत पुरानी बात है, मैं जो है सज्जाद पाशा के पास गया था, कादरी चमन सज्जाद पाशा के पास गया था और कुछ बात उनसे बोलना था, कुछ राज था, किसी से मुताल्लिक था और वो बात बड़ी वो थी, थोड़ा सा सेंसिटिव थी, तो मैं उनको बोलते बोलते थोड़ा रुक रहा था, झिझक रहा था कि भाई ये बात आगे पास होना नहीं होना। तो सज्जाद पाशा समझ गए, उन्होंने हर रोज़ 100 आदमी को डील करते हो, उनके पास तो दुनिया आके वहाँ बैठती और अपने मसाले सुनाता, हर घर में प्रॉब्लम्स हर घर में, किसी के घर महफूज नहीं, बेहद ज़्यादा अल्लाह की प्रॉब्लम्स है, परेशानियाँ है, असरात है, पता नहीं क्या क्या दुनिया के प्रॉब्लम्स हैं। तो मैं उनको बोलते बोलते थोड़ा सा रुक कर बोला तो मुस्कुरा के बोलने लगे, बोलो हबीब, हजरत का पेट थोड़ा बड़ा है ना, सजा पर बोले ऐसा मुस्कुरा के बोलने, बोलो हबीब पेट नहीं गंडी पेट है, बोले गंडी पेट मालूम है, यहाँ का बड़ा तालाब का नाम है, बहुत बड़ा तालाब है उसका नाम गंडी पेट, पेट नहीं गंडी पेट है, और अल्लाह बेहतर जानता है। नहीं मैं खुद करीब से देखा सचिन, ये रिजाल, ये मर्द, ये ताकतवर होने की अलामत है, हजारों लोग हजारों राज बोले हुए हैं और किसी की खबर किसी तरफ नहीं जाती, ये होता है रजुल, ये है मर्द, ये है मोमिन, ये ईमान की अलामत है। जब कोई नई बात आती है, थोड़ी सी सनसनी वाली बात आती है, चटपटी मसालेदार बात आती है, इमीडिएट नफ्स अंदर से ललचाता है उनको सुनो, अरे क्या खबर है, फौरन सुनो, नहीं वहां पर रोकना उसको, दूसरे का ऐब है, दूसरे की इज्जत का मसला है, ये राज की बात है, उसको रोकना, यहां पर सब्र करना होगा। अगर राज मिले तो सब्र करना, जिंदगी में अपनी सब्र करना, शहवतों में अपनी सब्र करना, खाने के मसले में अपने सब्र करना, गुस्से के मसले में सब्र करना, परेशानी आई तो सब्र करना, पैसा आए तो सब्र करना, इल्म आया तो सब्र करना, इल्म आया तो सब्र करना जी। लोग को मैं देखता हूं जी सर जी, थोड़ा काबिल अगर बन गए तो जिनको नहीं आते उनके सामने छाटना शुरू कर देते, जिसको इंग्लिश सही नहीं आती उसके सामने इंग्लिश, और जिसकी अरबी सही नहीं आती उनके सामने अरबी, जो मैथमेटिक्स में कमजोर है तो उनको मैथ सुनाना, अपनी बालादस्ती। मैं उलमा को देखता हूँ, बड़े बड़े उलमा होते हैं, खिताब करने ठहरते हैं, मजमे को समझ में आए ना आए, अपनी जबान में इतनी फारसी और इतनी अरबी मिक्स करते हैं कि लोग को समझ में आता, बड़े आदमी सा, बड़े फसीह को बली उर्दू बोल रहे थे, फसीह को बली उर्दू रहती वो, आपके सामने अपनी काबिलियत निशान रहे थे। अगर फारसी और अरबी को ज्यादा मिक्स कर तो आपको बात समझ में आती, नहीं समझ में आती ना, तो वो लैंग्वेज में आलिम की जिम्मेदारी होती कि वो लैंग्वेज में बात करे जिससे लोग समझते हो। आप फारसी मिक्स करके अरबी मिक्स करके बताना क्या चाह रहे, दुनिया को बात समझ में नहीं आई मगर आलिम बहुत बड़े इतना समझ में आ गया। ये आलिम को जब इल्म आता है तो इल्म पर सब्र करना, हर जगह बाजार में नहीं लग जाना जी। वो कम ज़र्फ और आलिम होता है जिसके पास इल्म आ जाए तो इल्म बताने लगता, जैसा कम ज़र्फ इंसान के पास पैसा आ जाए तो पैसा दिखाने लगता है, वैसे ही उलमा में भी होता है, कम ज़र्फ होते हैं लोग और अपने आप को बड़ा समझने लग जाते हैं, मैं काबिल हो गया, मैं मालदार हो गया, मैं बड़ा आदमी हो गया, बेसब्रा है, मैं आलिम बन गया, मैं बड़ा आदमी बन गया, बेसब्रा है, ये ईमान से दूर है। इल्म कुरान पढ़ लिया, हदीस पढ़ लिया, पैसा कमा लिया, साइंस टेक्नोलॉजी पढ़ लिया, जो पढ़ना था पढ़ लिया, लेकिन इंसान अच्छा नहीं बना, मोमिन नहीं बना, मोमिन सब्र करता, मोमिन सब्र करता है। ठीक है, क्या फरमाते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
सब्र निस्फुल ईमान, जब से मैं बोल रहा था ना ईमान का पार्ट है सब्र, ईमान का पार्ट है, कितना बड़ा पार्ट है मालूम? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे सब्र 50% ईमान है, 50% ईमान निस्फु सब्र, निस्फुल ईमान, आधा ईमान सब्र है। अल्लाह अकबर, सब्र बहुत बड़ी चीज है, सब्र बहुत बड़ी चीज है, अपने बिहेवियर, अपने नफ्स और खुद को कंट्रोल करने का नाम, इसी में सक्सेस है। बगैर सब्र के इंसान के पास ना दुनिया की कामयाबी है ना आखिरत की कामयाबी है, ना दुनिया मिलती ना अल्लाह मिलता जी, ना आज का दिन मिलने वाला है ना फ्यूचर मिलने वाला है, सब्र के बगैर कुछ नहीं मिलता। सब्र करना जी, सब्र करना, क्या क्या फायदे हैं साहब सब्र के? अल्लाह के रसूल अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, मा इंदकुम यनफदु व मा इंदल्लाहि बा वलनज़ियन्नल्लज़ीना सबरू अजरहुम बिअहसन मा कानू यअमलून, सूरह नहल आयत नंबर 96। अल्लाह तआला फरमाता है जो लोग सब्र करे हैं हम उनके सबसे अच्छे अमाल को चुनकर उस हिसाब से उनको बदला देंगे। क्या मतलब है इसका? इसका मतलब यह है कि हमारी जिंदगी में अच्छे काम भी होते, बहुत अच्छे काम भी होते, अच्छे काम भी होते, थोड़ा खराब काम भी होते, बड़े बड़े गुनाह भी होते, जब कयामत के दिन अल्लाह किसके हिसाब से बदला दे आपको, किसके हिसाब से बदला दे? अल्लाह फरमा रहा जो लोग जिंदगी में सब्र करते थे उनके सबसे अच्छे काम को हम कयामत के दिन चुनेंगे और इस हिसाब से उसको बदला दे देंगे। ये कामों को हम नेग्लेक्ट कर देंगे, नजरअंदाज, इग्नोर कर देंगे। कितना अच्छा ऑफर है ना, ये भी काम हमारे ही है, इसके भी हमारे दुर्गत बन सकती थी, लेकिन अल्लाह ताला फरमा रहा है अगर तू दुनिया में सब्र करने वाला है तो ये तेरे खराब कामों को हम इग्नोर करके तेरे अच्छे अच्छे कामों को निकालेंगे, उसके हिसाब से अजर दे देंगे। ये सब्र करने का फायदा। और एक फायदा सूरह कसस आयत नंबर 54 में अल्लाह ताला फरमाता है, उलाइका युतौना अजरहुम मरतैन बिमा सबरू। अल्लाह, ये अजीब गरीब ऑफर है अल्लाह ताला की तरफ से। अल्लाह ताला फरमाता है वो लोग क्योंकि सब्र करते थे इस वास्ते वो जो भी अमल करे हैं उसका रिवार्ड, उसका अवार्ड, उसका बदला हम उनको एक नहीं दो दो मरतबा दे देंगे। एक अमल करे तो एक मरतबा मिलना ना बेसवाब, तो फरमाया उसका सवाब दे देंगे, फिर सेकंड टाइम जरूरत पड़ी तो फिर डबल दे देंगे। अरे मौला वो तो एक मरतबा अच्छा काम किया था, फरमाया मगर सब्र करने वाला था ना, एक ही काम पे हम दो दो मरतबा रिवार्ड देंगे। देखो कैसे ऑफर से, कैसे ऑफर से। फिर अल्लाह ताला सूरह ज़ुमर आयत नंबर 10 में फरमाता है, इन्नमा युवफ़्फ़ सबिरून अज्रहुम बिग़ैर हिसाब। अल्लाह अकबर, क़यामत के दिन अल्लाह ताला के सामने खड़े होंगे और हिसाब का टाइम होगा, अल्लाह ताला फरमाएगा इनके सारे जो भी अच्छे काम है उसके मुताबिक इनको जन्नत में जगह दे दो। फरिश्ते कहेंगे मौला नामे अमाल के रजिस्टर तो खुलना है, फरमाया नहीं, सब्र करता था इसका हिसाब नहीं लेंगे, चलो भेज दो जन्नत। इन्नमा युवफ्फ़ सबिरून अजरहुम बिग़ैर हिसाब। अरे आधा ईमान है भाई साहब, छोटी चीज नहीं है सब्र। क्या फरमा रहे? हिसाब ही मत लो इसका, मत खोलो रजिस्टर, कुछ तो अच्छे काम है ना, बस भेज दो इसको जन्नत, बदला दे देंगे बगैर हिसाब के, बगैर हिसाब के। अल्लाह, फिर और आगे सुनो, और आगे सुनो, सूरह सजदा आयत नंबर 24 में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, वजअलना मिनहुम अइमतन यहदून बिअम्रिना लम्मा सबरू वकानू बिआयातिना यूकिनून। अल्लाह ताला फरमाता है कि जब वो लोग सब्र करने लगे, जब वो लोग सब्र करने लगे तो उस सब्र के बदले में हमने उनको पूरे दुनिया में गाइड करने वाले इमाम और लीडर बना दिए, इमाम और लीडर बना दिए हम उन लोगों को जो सब्र करे। जितने बड़े लीडर्स हैं ना जी, चाहे गांधी को देख लो, आज के जमाने के हिसाब से बता रहा हूं, चाहे आप नेल्सन मंडेला को देख लो, आप फिडेल कास्ट्रो को देख लो, आप जो बड़े लीडर का नाम निकाल कर देख लो जो दुनिया में आज बड़ा बना हुआ है, उसकी लाइफ का स्ट्रगल पढ़ो, देखो आप खाने के मुश्किल, जेल की परेशानी, गोलियां चलना, जान को खतरा, मगर ठहरा हुआ है, डटा हुआ है, सब्र कर रहा है, सब्र कर रहा है। अल्लाह ताला फरमाता है अकवाम को और उम्मतों को गाइड करने वाला लीडर और इमाम बना देते उस शख्स को जो सब्र की राह पर चलता। सब्र करना पड़ता है, सब्र करना बड़ा मनसब सब्र के जरिए ही मिलता है। फिर आगे अल्लाह ताला फरमाता है जी, अल्लाह तबारक व तआला फरमा, और एक इनाम देखो आप, अल्लाह तबारक व तआला एक मकाम पर फरमाता है, वनुरीदु अन नमुन्ना अलल्लज़ीना स्तुज़िफू फिल अर्ध,
जो लोग जमीन में कमजोर कर दिए गए, कमजोर हो गए, फाइट करने की पोजीशन में नहीं है, उन पर उनकी हम मदद करना चाहते हैं। वनजअलुहुम अइम्मतन वनजअलुहुम वारिथीन, और उनको वो कमजोर लोगों को हम उठाकर लीडर और इमाम बनाना चाहते हैं, और उनको जमीन का कंट्रोल करने वाला बादशाह और गवर्नमेंट और प्राइम मिनिस्टर हम उनको बनाना चाहते हैं, उनको कंट्रोल देना चाहते हैं जो कमजोर लोग हैं। ये बनू इसराइल से मुताल्लिक अल्लाह ताला फरमाया है, फिरौन उन पर जुल्म करता था, बनू इसराइल पिसते थे, मरते थे, तोड़ दिया था उन लोगों को, ग्रुप्स में बांट के लड़ा दिया था उनको आपस में, और कमजोर कौन थी। अल्लाह ताला हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि ऐ मूसा आप स्ट्रगल शुरू करो, हमारा इरादा यह है कि हम कमजोरों को हुकूमत देना चाहते हैं और उनका कंट्रोल लाना चाहते हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम शुरू करें, बनू इसराइल को लेकर शुरू करें, बदमाश कौम बनू इसराइल, मूसा अलैहिस्सलाम सताते रहे, लेकिन कुछ लोग थे जो उनके साथ सब्र करते थे, कुछ लोग थे जो उनके वफादार थे, जो वो राह पे चलते गए। अल्लाह तबारक व तआला एक मकाम आया, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है व औरतनल औम الذين كانوا يستضعفون مشارق الارض ومغاربها, अब वो जो कमजोर कौम थी आज हम उनको वो मकाम दे दिए है कि जमीन के ईस्ट से लेकर वेस्ट तक सारी जमीन के वो मालिक बन गए, उनका अंपायर खड़ा हो गया जी। जो कौम चंद साल पहले 10 20 50 साल पहले कमजोर पिसी हुई कौम थी, 40 50 साल में उठकर वो कौम एक अंपायर खड़ा कर दी है, एक मुल्क तैयार कर दी है और पूरे कंट्रोल हासिल कर चुकी है। वो मगारिब अल्लती बारकना फीहा, जमीन जिसमें हम बरकत करे रखे हैं उसको ईस्ट से लेकर वेस्ट तक ये लोग कंट्रोल कर दिए हैं। वह तम्मत कलिमतु रब्बिकल हुस्ना, और ए महबूब आपके रब ने जो वादा किया था, जो बेहतरीन वादा किया था, फैसला किया था कि कमजोरों की मदद करूंगा, वो मदद आज पूरी हो गई। क्यों? वतम्मत कलिमतु रब्बिकल हुस्ना अला बनी इसराइल बिमा सबरु, ये फरमाया सब्र की वजह से। जब मूसा अलैहिस्सलाम और उनके चंद साथी ईमान लाकर उस पर डट गए, अब न फिरौन के कत्ल से डरे, न फिरौन के लश्कर से डरे। हालात आसान नहीं होते भाई, अब की हुकूमत से लड़के बताओ देखेंगे, आसान नहीं होता। ऐसी सिचुएशन थी, वो भी तागूत था, फिरौन बड़ा तागूत था, जालिम था, बदमाश था, पुलिस उसके हाथ में थी, मीडिया उसके हाथ में था, सारा कंट्रोल उसके हाथ में था, उसके बावजूद मूसा अलैहिस्सलाम लड़ाई लड़ते चले गए, लड़ते चले गए और अपने रास्ते से हटे नहीं, स्ट्रगल किए, भूख प्यास बर्दाश्त किए, तालीम देते रहे, अपनी टीम तैयार करते रहे। एक वक्त आया कि अल्लाह तबारक व तआला फिरौन को डुबा दिया और पूरा कंट्रोल मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम बनू इसराइल को अता कर दिया। और रीजन क्या बताया? बिमा सबरु, उनके सब्र की वजह से हम उनको ये मकाम अचीव करना है। कोई टारगेट पर अगर आपको अचीव करना है कोई टारगेट को, तो आपको सब्र करना होगा। सब्र बहुत बड़ी चीज है, सब्र बहुत बड़ी चीज है। ये दुनिया की बात हो, आगे अल्लाह तबारक व तआला और फरमाता है वल्लदीना सबरु इब्तिगा वजह रब्बिहिम व अकामुस्सलात जी, वल्लदीना सबरु इब्तिगा वजह रब्बिहिम व अकामुस्सलात व अनफकु मिम्मा रज़क़नाहुम सिर्रन व अलानियतन यद्रूना व यद्रऊना बिल हसनाति सय्यिअत उलाइका लहुम उक़बद्दार। अल्लाह ताला फरमाता है और जो लोग अपने रब की खातिर सब्र करते हैं, हम किसके लिए सब्र करेंगे? मनसब के लिए, पैसे के लिए, शोहरत के लिए, पोजिशन के लिए, किसके लिए करेंगे? अल्लाह के लिए। बोलो किसके लिए सब्र करेंगे? अल्लाह के लिए। अपना टारगेट क्यों अचीव करेंगे? अल्लाह के लिए। बड़े मनसब पे क्यों पहुंचेंगे? अल्लाह के लिए। बहुत पैसा क्यों कमाएंगे? अल्लाह के लिए। करना यही है जो जिंदगी में करते हैं, लेकिन मकसद बदल जाना, अपनी ख्वाहिशात नहीं, अल्लाह के लिए, अल्लाह के लिए जी। उस पे जो रास्ते में रुकावटें आते हैं उस पे सब्र करेंगे। और जो लोग सब्र किए हैं अपने रब के खातिर, रब की रजा के खातिर, वह अकामुस्सला और नमाज कायम किए, वह अनफकु मिम्मा रज़क़नाहुम सिर्रन व अलानिया, और जो कुछ हमने उनको दिया था उसमें से दिन खुद छुपा कर और खुलेआम वो खर्च किया करते थे, वह यद्रऊना बिल हसनति सय्यिअत, और हर गुनाह के बाद वो लोग कुछ अच्छाई कर देते थे, अपने गुनाह को कवर अप करने के लिए, सुधारने के लिए अच्छे काम कर देते। उलाइका लहुम उक़बद्दार, क़यामत का दिन, आने वाली जिंदगी तो उन्हीं के लिए है, उन्हीं के लिए। फिर फरमाते हैं ये सब्र करने वाले लोग हैं, इनके लिए क्या है क़यामत के दिन? बगैर हिसाब जन्नत में चले। हाँ हाँ, और भी कुछ है? अरे साहब, बगैर हिसाब जन्नत में चले जाते, डबल डबल सवाब मिल जाता, और भी कुछ है? हाँ हाँ, और भी कुछ है।
देखो अब ये भी अजीब ऑफर देखो अल्लाह ताला का, क्या ऑफर दे रहा है अल्लाह तबारक व तआला। फरमाता है साबिरीन के लिए, फरमाता है जन्नातु अदनी यदखुलूना, जन्नत अदन में, अदन एक मकाम है ना जन्नत में, जन्नतों के अंदर जन्नातु अदनी यदखुलूना, ये लोग जन्नत अदन में दाखिल होंगे। हाँ मौल साहब यही तो बात बताए थे, नहीं उसके आगे भी तो सुनो, जन्नत अदन यदखुलूना वमन सलह मिन आबाइहिम व अज़वाजिहिम व ज़ुर्रियातिहिम, उनके अब्बा, उनके चचा, उनके बीवियां, उनकी औलाद में से जो भी मुसलमान थे, ये सब्र करने वाले के सदके में अल्लाह तबारक व तआला उनको भी जन्नत में भेज देगा। एक आदमी अगर सब्र कर रहा है, जैसे दुनिया के अंदर अगर एक आदमी मेहनत कर रहा है, जमीन के काम कर रहा है, तो पूरा घर नहीं चला लेता हूँ, हालांकि दूसरे खाली खर्चा कर रहे हैं, बीवी बच्चों को भी संभाल रहा, अम्मा बाबा पे भी खर्चा कर रहा, भाइयों के खर्चे भी उठा रहा, दोस्तों को भी कर्जे दे रहा, एक रहता नहीं मजबूत जी, जैसे संभालता है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि जो लोग दुनिया के अंदर सब्र करके स्ट्रगल करते हैं, उनके सदके और तुफैल में क़यामत के दिन अल्लाह ताला उनके अब्बा को, उनके दादा को, उनके चचा को, उनके बीवी को, उनके भाइयों को, उनके औलाद में से जो भी सिर्फ कलमा पड़ा हुआ मुसलमान है, क्योंकि ये जन्नत में जा रहा है, इनमें से जिसको चाहा वो जन्नत में साथ लेके चले जा सकते जी। ये साबिर सब्र करने का बदला, पूरी फैमिली को जन्नत में ले जा सकते हैं आप जी, सब्र करे तो पूरी फैमिली को जन्नत में ले जा सकते हैं। वल मलाइकत यदखुलून अलैहिम मिन कुल्ली बाब, फिर एक बड़ा सबसे बड़ी फजीलत है, ये फजीलत अब नहीं समझ में आती आप लोगों को, ये फजीलत ऐसा बोलता हूँ मैं, ये फजीलत हमको समझ में नहीं आती, लेकिन ये सबसे बड़ी फजीलत है, इसके लिए लेवल हाई होना तब जाके समझ में आता है। क्या फजीलत है? सबसे बड़ी फजीलत अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तईनू बिस्सब्र वस्सलाह, ए लोगो सब्र और नमाज के जरिए मदद मांगो, इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन, बेशक सब्र करने वालों के साथ बोलो ना अल्लाह, ये सबसे बड़ा सवाब, माइयत खुदा की संगत अल्लाह के साथ है, ये नहीं समझ में आता ये बिल्कुल, मगर ये मान लो दिल से, दिमाग से, ईमान से ये मान लो कि ये सबसे ऊपर वाली बात है, ये दुनिया का सक्सेस, कामयाबी ये और टारगेट मिल जाना और जन्नत मिल जाना और पूरे खानदान को जन्नत में लेके चले जाना, ये सारे चीजें छोटी हो जाती है। इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, सब्र करने वालों के साथ अल्लाह होता है, ये सबसे बड़ा मकाम है, ये सबसे बड़ा मकाम है। ये मकामात समझने के लिए फिर इमाम हुसैन की करबला को याद करना पड़ता, इमाम हुसैन की करबला को याद करना पड़ता, मौला अली के सिफीन को याद करना पड़ता जी, हजरत अबू तालिब के शहाबी अबी तालिब को याद करना पड़ता है, उम्मुल मोमिनीन खदीजा को याद करना पड़ता है, क्या थे ये लोग, कैसे थे ये लोग, क्या था इनके पास जी, कितना पैसा कमाए, कितने अहदे कमाए, क्या था इनके पास, इनके पास अल्लाह अल्लाह, ये एक अलग लेवल है बेटे, ये अलग लेवल है, इस पर कभी हम बात करेंगे। बहरहाल इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, ये सबसे हाईएस्ट इनाम है, सबसे बड़ा इनाम है कि जो सब्र करने वाला होता है उसके साथ अल्लाह हो जाता है, अल्लाह उसके साथ हो जाता है, ये सबसे बड़ा इनाम अल्लाह। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला रिवायत फरमाते हैं कि मैं हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलि वसल्लम के साथ सवारी पर बैठ कर जा रहा था, सरकार जा रहे थे सवारी पे, घोड़े पर बैठ कर सरकार जा रहे हैं ऊंट पर, तो मैं इन कज़न होते ना अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास, कज़न होते बहुत छोटे उम्र में, मैं समझता हूँ 30-40-50 साल छोटे थे, 45-55 साल छोटे थे, बहुत छोटे थे, लेकिन रिश्ते में तो कज़न होते, चचेरे भाई। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र कर रहे हैं, सवारी पर है, पीछे अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास बैठे हुए, तो फरमाते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या किए, मैं छोटा बच्चा था ना, तो हुजूर जो है ऐसा मेरे पीठ पे ऐसा हाथ रखे पीछे से, संभालने रखे हैं ये शायद, वजह तो नहीं लिखी हुई है यहाँ पर, मैं ऐसा समझ रहा हूँ, बच्चे को संभालने के लिए ऐसा ऐसा हाथ रखे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पकड़े, और उसके बाद फरमाए आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या गुलाम अला उअल्लिमुका कलिमातिन यनफ़अउका अल्लाहु बिहिन, ए बच्चे मैं तुझको कुछ बातें ना समझा दूँ जिससे तुमको अल्लाह तबारक व तआला तेरे को फ़ायदा दे, या रसूल अल्लाह ज़रूर समझाइए। फरमाए इहफ़िज़िल्लाह यहफ़िज़, तू अल्लाह को याद रख अल्लाह तुझे याद रखेगा जी, इहफ़िज़िल्लाह तजिदहु अमामक, तू अल्लाह को याद रख हर जगह अल्लाह ताला तुझे सामने मिल जाएगा, अल्लाह तुझे सामने मिलेगा, याद तो रख तो भूल जाता है, याद तो रख ऐ बंदे, याद तो रख,
وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ, جد مدد مانگ تو اللہ سے مدد مانگ, وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ, جو مانگنا ہے اللہ سے مانگا کر, رُفِعَتِ الْأَقْلَامُ وَجَفَّتِ الصُّحُفُ, جی قلم کیا کہتے ہیں اٹھا دیے گئے ہیں, پیپر سوکھ گئے ہیں, یعنی تقدیر لکھ دی گئی ہے اب کچھ نہیں ہونے والا, وَلَوْ جَهَدَتِ الْأُمَّةُ عَلَىٰ أَن تَنفَعَكَ بِشَيْءٍ لَن تَنفَعَكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ, فرماتے پوری دنیا مل کر بھی اگر تجھے کچھ فائدہ پہنچانا چاہے تو جو اللہ لکھا اتنا ہی فائدہ پہنچا سکتی, اس سے زیادہ کوئی تیرا کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتی, وَلَوْ جَهِدَتْ عَلَىٰ أَن جَهَدَتْ عَلَىٰ أَن تَضُرَّكَ بِشَيْءٍ لَمْ تَضُرُّكَ إِلَّا بِشَيْءٍ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ, اور اگر پوری دنیا مل کے بھی اگر تیرے کو نقصان پہنچانا چاہے تو صرف اتنا ہی نقصان پہنچا سکتی جتنا اللہ تعالیٰ نے تقدیر میں لکھ دیا ہے. پھر اس کے آگے فرماتے ہیں, تعرف الى الله في الرخاء يعرفك في الشده, اے بچے یہ بات یاد رکھ, خوشحالی میں اللہ کو یاد رکھ, مشکل ٹائم پہ اللہ تجھے یاد رکھے. پیسہ آتے اللہ کو بھول جاتے, غریب حالت میں رہتے تو سوچتے میرے پاس بھی پیسہ ہوتا تو مسجد کو چندہ دیتا ہوتا, اور جب پیسہ آ جاتا ہے تو پھر باجے والے پہ سے 25,000 روپے اڑا دیتے, پیسہ مستی چڑھ جاتی ہے, مستی چڑھ جاتی ہے. غریب دروازے پہ ٹھہرا تو سر میں درد ہوتا, کیا کھا جا رہا بھائی, جب اپنے کے اوپر حالات آتے تو اللہ کو یاد کرتے, پیسہ آتے ہی مستی آ جاتی. فرمائیں نہیں, حالات جب خود کے اچھے ہو اس وقت اللہ کو یاد کر, جب تیرے حالات خراب ہوں گے اس وقت اللہ تجھے یاد رکھے گا. یعرفک فی الشدہ, پھر فرماتے ہیں یہ اصل الفاظ جس کے لیے یہ روایت لایا میں, فرماتے ہیں آگے, وَعْلَمْ أَنَّ فِي الصَّبْرِ عَلَىٰ مَا تَكْرَهُ خَيْرًا كَثِيرًا, اور یاد رکھو جی جس چیز کو تو جس جو چیز تجھے پسند نہیں آتی ہے, جو چیز تجھے بار گزرتی ہے, جو چیز تجھے مشکل لگتی ہے, اس پر اگر تو صبر کرے گا تو تجھے بہت زیادہ فائدہ ملنے والا ہے, بہت زیادہ. علامہ تک رہو, تجھے پسند نہیں آ رہا, رات کے 4 بجے اٹھ کر اللہ کے سامنے 2 رکعت سجدہ کرنا بہت مشکل کام ہوتا ہے, اٹھ جا بہت فائدہ ملے گا جی, بہت فائدہ ملے گا. ابھی تو اگزام دے کے پلٹ کے آئے, اب تو دل چاہتا ہے تھوڑا مستی کروں, یہ ٹائم پڑھنا تو بالکل اچھا نہیں لگتا ہے, مگر یہ ٹائم پڑھ لے بڑا فائدہ ملے گا. مشکل ٹائم پر صبر کرنا, جو چیز پسند نہیں آتی ہے لیکن ضروری ہے, تکلیف ہونے کے باوجود اس کو اپنانا بڑا فائدہ ہوگا. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ سرکار پر رہا, کوئی سائیکولوجی کا ایکسپرٹ نہیں بتا رہا ہے, کوئی سکسیسفل بزنس مین نہیں بتا رہا ہے, یہ آقا رسول اللہ بتا رہے ہیں جی, جو تجربے سے نہیں بتاتے ہیں. جو بڑے بزنس مین ہوتے ہیں, سکسیسفل لیڈرز ہوتے ہیں, ماہر ڈاکٹرز ہوتے ہیں, وہ لوگ اپنی نالج اور ایکسپیرینس سے بتاتے ہیں, اور جب آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بتاتے ہیں تو وحی یوں تھا, پیدا کرنے والا علم عطا کرتا ہے اور مصطفیٰ بتاتے ہیں, مصطفیٰ بتاتے ہیں. فرماتے ہیں وَعْلَمْ أَنَّ النَّصْرَ مَعَ الصَّبْرِ, اور یاد رکھو کہ اللہ کی مدد صبر کے ساتھ ہی رکھی لی. ہم صبر نہیں کرتے اور اللہ کی مدد مانگتے, نہیں نہیں, کیسا ہو جاتا ہو, وہ پچھلی حدیث پڑھے تھے نہیں, اپنی مرضی سے جو دل میں آیا کرنا, کوئی صبر نہیں کرنا, کچھ نہیں کرنا, اللہ یہ کر دے یہ کر دے, کیا فرمائے سرکار جی جی, احمق اسٹوپڈ فرمائے, نہیں آتے, ابھی تھوڑی دیر پہلے بولا نا, بے وقوف ہے وہ جو اپنے خواہشات پورے کرتے رہتا ہے اور تمنا پوری اللہ سے کرتے رہتا ہے, نہیں نہیں وہ بے وقوف ہے. کیا فرما رہے, وَعْلَمْ أَنَّ النَّصْرَ مَعَ الصَّبْرِ, تجھے مدد حاصل ہوگی, سکسس تجھے ملے گا صبر کے ساتھ جڑا ہوا ہے. وَأَنَّ الْفَرْجَ مَعَ الْكَرْبِ, اور ہر مشکل کے بعد ایک آسانی آنے والی ہے. وَأَنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا, ہر ٹینشن اور مشکلات کے بعد ایک آسانی آنے والی ہے. بات سمجھ میں آ گئی, صبر کسے کہتے ہیں, صبر کس کے لیے کرنا ہے, صبر کرنا کس کو کہتے ہیں, صبر کے فائدے کیا ہے. تو اپنی بات کا اختتام مولا علی کے قول پہ کرتے ہیں, جیسا کرتے آ رہے ہیں. مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں, الصبر علی طاعت اللہ اہون من الصبر علی عقوبته. مولا علی علیہ السلام کیا فرماتے ہیں, فرماتے ہیں کہ اللہ کی اطاعت کرتے وقت صبر کر لو, یعنی نماز پڑھو اور نماز پہ صبر کرو, روزہ رکھو روزے پہ صبر کرو, تعلیم حاصل کرو اس میں صبر کرو. تو اللہ کی اطاعت میں صبر کرنا آسان ہے آخرت کے عذاب سہنے کے مقابل میں جی, اللہ کے عذاب کو, اللہ کے عذاب پر تم صبر نہیں کر سکتے. جو لوگ صبر نہیں کرتے خواہشات کے پیچھے جاتے, آخرت میں ان کو جہنم میں جانا ہے,
वो बर्दाश्त कर सकते क्या? दुनिया की तकलीफ बर्दाश्त करो, ये वो तकलीफ है जिसको तुम बर्दाश्त करोगे तो फायदा होगा, वो तकलीफ तुम नहीं बर्दाश्त करते। मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं आखिरत के अजाब पर तुम सब्र नहीं कर सकते, इसलिए अल्लाह के अहकाम पर सब्र कर लिया करो। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि मौला रब्बे करीम हमको साबिरीन में से बना दे, मौला रब्बे करीम हमको उसकी इताअत करने वाला बना दे, मौला रब्बे करीम हमको उसके अहकाम सुनने वाला बना दे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सब्र के फैज़ से मालामाल करना, आले नबी अली फातिमा हसन और हुसैन के सब्र का फैज़ हमको अता फरमा, मौला रब्बे करीम मुहाजिरीन और अंसार के सब्र का फैज़ हमको अता फरमा, मौला रब्बे करीम औलिया अल्लाह के सब्र का फैज़ हमको अता फरमा, और हमको भी साबिरीन में से फरमा दे, साबिरीन में से बना दे, और मौला तू हमारे साथ हो जा, तू हमारे साथ हो जा। وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله. Please subscribe and turn on the bell icon to be notified for every update on this channel.